गुड इवनिंग एवरीवन। सो फाइनली वी आर रेडी फॉर द ई-स्पोर्ट्स टूर्नामेंट। एक्चुअली वी हैड टू कंडक्ट वैलोरेंट एंड सीएसगो टुडे इवनिंग, दिस इवनिंग, पर कुछ कारण के बट बिकॉज ऑफ सम रीजंस हमको वो शिफ्ट करना पड़ा, क्योंकि टीम्स का कुछ इशू चल रहा था, उनका प्लेयर अवेलेबल नहीं था। सो लेट मी इंट्रोड्यूस टू यू विद एवरी वन माई सेल्फ सौरभ पाल फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस, एम एस सी थर्ड सेमिस्टर। आई एम ए कोऑर्डिनेटर ऑफ साइंसिया 4.0 ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट, एंड अलॉन्ग विथ मी हेयर इज अनदर कोऑर्डिनेटर मिस्टर सौरभ देब, हु इज़ ऑल्सो फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस थर्ड सेमिस्टर। ही इज़ माई क्लासमेट। आई एम हेडिंग ओवर द इंट्रोडक्शन चार्ज टू सौरभ देब। स्टार्ट Bomb drop. Bomb spotted. Enemy has dropped the bomb. ग्लिच है तो स्टार्ट को स्टार्ट करो। So the match has started. Destroy the Let's objective. Who wins the game? Bomb acquired. So I think this is a demolition match. Actually, I don't know much about mobile games, but for the sake of the streaming, I will install We got the bomb. Let's see the result and the outcomes. Last man standing. Finish it. Nice work. Get ready for the next round. Okay, so the round is over actually. Defend the objective. They have the bomb. Zoom is zoom. I think the game has glitched, so we actually can't spectate anymore. Bomb defused. Let's see. Nice work. Next. Get ready for the next round.
because of some glitches, actually we couldn't see what we're going. But टीम से मेरे को एक न्यूज़ मिला है, उधर एक और स्पेक्टेटर हमारा था तो उससे एक न्यूज़ मिला है कि एक मिनट, कौन सा टीम अभी जीता? टीम रामपेज अभी जीता। सो ये हमारे दूसरे कोऑर्डिनेटर ने बोला, उधर से वो स्पेक्टेट कर रहा था बिकॉज ऑफ सम ग्लिचेस। एक्चुअली आई कुडंट स्पेक्टेट, बट जो भी हो, दो स्पेक्टेटर होने की वजह से हमको न्यूज़ मिल गया कि कौन जीता कौन हारा। लेट्स सी अभी ये ग्लिच आता है कि नहीं, अगर नहीं आता है तो अच्छा है, अगर आता है तो विल सी क्या कर सकते हैं। ओके, अभी नेक्स्ट मैच स्टार्ट हो गया, फ्रंट लाइन एंड क्रॉस फायर। द मैच इज गोइंग ऑन बिटवीन टीम रैम्पेज एंड टीम लिकेरिया। आई होप अभी ग्लिच नहीं होगा। नाउ आई एम स्पेक्टेटिंग कौशिक, लेट्स सी व्हाट कौशिक डज। ओके, सो द मैच हैज स्टार्टेड एंड कौशिक एंड हिज टीम रनिंग लुकिंग फॉर एनिमीज। आई थिंक दे हैव टू डिफेंड द साइट। Sort of click on the Which one? button. Just beside Okay, so the one enemy pause is button. taken down by Kaushik. I button, I button. I button the marks. Heads up, enemy UAV Okay, so spotted. again the Enemy glitch UAV happened and spotted. nothing seems working. We will not switch to any other view from the next match. As you can see, Kaushik got 6 kills and Bimber got 4, Warlord got 3. Be advised, hostile sentry gun spotted. Enemy SAM detected. Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Be advised, hostile predator missile inbound. So, because of some Heads up, glitches, we team. are Enemy starting UAV only one spotted. view. Heads up, From enemy now UAV onwards, I will not spotted. change any view. And, I really apologize for this inconvenience because I They're am not a hurting. mobile Keep player and I fighting. am not familiar with any of these things. I hope it will not happen during the PC games. Let's hope for the best. So as we can see, Kaushik got 8 kills, Bomber got 9, Rip got 4, Warlord got 3. On the other hand, we can see that Ginger got no kills so far. Deva Priya got 3 kills. Predator OP got 4 kills. Tomio got 4 kills. And Fahim got no kills as of now. I think they are playing 4v5. Still, it seems like they are winning. Team Kaushik is winning. They have got 30 kills, and on the other side, they have 12 kills. I
I deeply apologize for the inconvenience that was that happened because of the stuck view. Enemy UAV spotted. I think heads up. Not, enemy UAV spotted. Enemy airstrike incoming. Next careful. Game. I might need to close the demo. Let's read some comments. Starting time, starting it already had started. Nixus, Atilla Badbuya, yo. Aman Das winning easily. Who is winning easily? Can you specify? Bro, Aman Das, bro, mic pass love face ke. Yeah, I'm sorry. Obvious pe volume thoda kam tha. Abhi, I think, koi issue nahi ho raha hai. Raghav Kumar, no casting. Actually, there was a glitch in the game, so that's why beech mein humko mic aur desktop audio mute karna pada tha. Abhi bhi same hi glitch ho raha hai. I am not familiar with this game, so I have no idea kya chal raha hai kya nahi. Hostile hunter killer drone inbound. So abhi se tumko proper casting milega. Sorry for the inconvenience, jo pehle casting nahi tha. Heads up team, Kaushik, enemy UAV, enemy UAV spotted. Kaushik, team Kaushik is winning, yes, they have won 44 versus 23. So, yes, they have won it. Sorry for the stuck view again. Another round has started. We can see 44 kills versus 23 kills. So they are actually dominating on this map as well. They have got 45 and now the total kill has reached up to 100. So I think they need to go to 100 kills to finish the game. So far Bomber is actually destroying their opponent. Be advised, hostile he has killer got drone 20 inbound. Kills so far. Real Pramik is also got 16 kills, so enemy these UAV two players spotted. Are actually destroying their opponent, and they are playing as if their opponent are not players, drone inbound. Only child. Bachcho ke tarah khel rahe unke saath. I think abhi casting ho raha hai, to volume sahi se aana chahiye. Sorry for the stuck view. Let me see if I can fix it. No. 1P, 3P, no, nothing working. If any of the viewer can help me out, कि इसको कैसे फिक्स किया जा सकता है, तो प्लीज डू शेयर, क्योंकि as I have said, I am not at all familiar with this game. Okay, so we have got a message from our coordinator in the chat, as everyone can say. Ecology team, 8:15 ko tha, par 8:30 ko hoga, shayad delay chal raha hai thoda. Theek hai, koi nahi, hum log delay thoda wo seh lenge, kyunki sabhi team ko equally participation ka wo chance milna chahiye. To hum log delay ka wo thoda seh lenge, koi issue nahi hai. Esports ka abhi pehla match hai. आज वेलोरेंट और सी एस गो होना चाहिए था, लेकिन टीम्स का कुछ प्रॉब्लम था, इसलिए हमको वो शिफ्ट करना पड़ा. कल पूरा दिन होगा सी एस गो एंड वेलोरेंट, तो लेट्स सी कितना स्ट्रीम कर पाते कितना नहीं. ओके, सो फॉर द रिजल्ट इज कौशिक गॉट 10 किल्स, बॉम्बर गॉट 27 किल्स, वारलॉर्ड गॉट 8 किल्स, रियल प्रमिक गॉट 22 किल्स. ऑन द अदर हैंड, 8 kills, 6 kills, 7 kills, 14 kills and 2 kills. I think agar sabko 7 bhi mila de to Real Pramik aur Bomber ke paas bhi nahi aayenge. Opponent, I wish ki match ko hum samne se dekh pate, but glitch ke karan hum dekh nahi pa rahe. CS and Velo real contest, yes, we hope
we also hope that we will see some real contest there, and I will make sure कि वहाँ पे ऐसा कुछ glitch ना हो, सभी POV मिलेगा, drone view भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। Be advised, hostile hunter killer drone inbound. इस पे मेरा expertise नहीं है इस game की, so please bear with it. अभी कौशिक के टीम का मैच खत्म हो जाएगा तो मैं कौशिक को बुला लूंगा अपने यहाँ पे, तो कौशिक मेरे पास ही रहता है तो उसको बुला लूंगा अपने यहाँ पे, तो शायद तब फिक्स हो जाए, शायद तब हमको ये ग्लिच देखना ना पड़े. टिल देन आई एम सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस. एज यू कैन सी द टोटल किल स्ट्रिक हैज टच्ड 81 एंड ऑन द अदर हैंड इट इज 47, सो दे आर winning easily. I've got one message from the coordinator. The other perspective changed. No, the perspective hasn't changed. It's up, team. Glitch enemy hai. UAV spotted. Enemy UAV spotted. Team Rampage has completed 85 kills and Delicaria is still on 49, so they need to try really hard to match Team Rampage skill. They're on 87 and Bomber got 34, Real from it got 27, Koshi got 15. They're actually playing 4 versus 5, but still, Team Rampage is winning. Licaria has got 5 players, but I think Team Rampage is. Yes, Team Rampage is, seems like winning. 88 versus 52. Time limit reached. तो टाइम खत्म हो गया इसके वजह से 88 वर्सेस 52 दिस इज द फाइनल स्कोर एंड आई थिंक कोऑर्डिनेटर्स कैन से दैट ये बेस्ट ऑफ थ्री होने वाला था तो बेस्ट ऑफ थ्री के वजह से अभी दो मैच हो गया तो दोनों में टीम रैम्पेज हैज वन एंड इसी के साथ हम लोग ये कंफर्म कर सकते हैं कि टीम रैम्पेज आगे जा रहा है टूर्नामेंट पे एंड लिकारिया ऑल्सो प्लेड वेरी वेल बट हार्ड लक रामपेज अच्छा टीम था. इट्स अ ड्रॉ स्टैंड डाउन. सो लेट्स सी आगे क्या होगा क्या नहीं होगा. लॉबी अनम्यूट कर ये जल्दी शेष ना गेम आज तो ना. ओके सो अभी ये हुआ कि दो हो गया ना तो दो टीम रैम्पेज जीत गया. हाँ तो अभी इकोलॉजी का नेक्स्ट मैच है. तुम लोग चाहो तो आपस में एक मैच कर सकते हो बट वो टूर्नामेंट पे काउंट नहीं होगा तो तुम लोग का करना है कि या फिर इकोलॉजी का मैच अभी थोड़ी देर बाद कंडक्ट करवा दूं. अभी तो इकोलॉजी का मैच है तो हम बाद में कर लेंगे. ओके सो नहीं अभी कर ले नहीं नहीं होगा होगा उन लोग का मैच हो जाने दो मैच होने दो उनका अभी नहीं चाहिए हम लोग बाद में खेल लेंगे. Okay, so Team Liquid have also played very well, but Team Rampage is moving forward, so वो आगे जा रहे हैं and yes. Thank you for joining, thank you for giving your time. So आगे भी शायद ऐसा tournament होगा. So thank you everyone. We will conduct the next match after some time, so let us take a 10 minute break, then we will start. Please share the YouTube link, my friend. Hello. Sorry.
So here we are back again after the break. So now it's team ecology versus bootstrap. एक्चुअली मुझे बार बार फिक्सचर देखना पड़ रहा है क्योंकि इतने अच्छे अच्छे नाम है टीम के. सो इट्स नाउ इकोलॉजी वर्सेस बूटस्ट्रैप. सो आई विल रिक्वेस्ट द एडमिन टू स्टार्ट द मैच सो वी कैन एंजॉय. एंड देयर इज द ग्लिच इज देयर सो आई कैन नॉट चेंज द प्लेयर व्यू. तो प्लेयर व्यू चेंज नहीं होगा, एक ही प्लेयर को स्पेक्टेट करेंगे लेकिन बाकी प्लेयर का अपडेट आप लोगों को मिलता रहेगा. ये इम्युलेटर का एक ग्लिच है. अनफॉर्चुनेटली हमारे पास कोई कैप्चर कार्ड नहीं है जिसे हम मोबाइल से स्ट्रीम कर पाए, बट आई विल मेक श्योर कि ये पीसी गेम्स पे ना हो. सो या लेट्स स्टार्ट. लगता है अभी कौन जीतेगा? एनिमी अभी पहला किला आएगा तो सोचेंगे कौन सा टीम जीतेगा. आई एम सॉरी हम वो चेंज नहीं कर पाएंगे प्लेयर व्यू. अगर चेंज कर पाते तो मैच का और मजा आता. ओके सो द मैच हैज स्टार्टेड. डिफेंडर इकोलॉजी इकोलॉजी Ecology is defending the site and Bootstrap is actually attacking. So far only, as we can see, only one kill on the defender side Enemy and has dropped the bomb. Four kills from the attacker side. We got the bomb. Target down. Okay. Lost that round. Down, but it's not over so yet. Ready up. Attacker won this round. Bomb spotted. Enemy has dropped the bomb. Destroy the objective. What a match it was. The second round has started right after the first round. The attacker has got one down in their pocket and defender has not got any. अभी देखते हैं आगे क्या होता है. अगर टोटल किल की बात करें तो डिफेंडर साइड पे दो किल आया है और अटैकिंग साइड पे अभी तक आ गया है 9 किल. स्पार्की 3 किल्स. ज़ाइन ज़ाइन स्टेलियन गॉट 4 किल्स. लॉस्ट दैट राउंड बट इट्स नॉट ओवर येट. ओके रेडी अप. अगेन अटैकर अटैकर को एक और राउंड मिलता हुआ. Enemy has dropped the bomb. I duly apologize for the inconvenience ki hum player point of view change nahi kar sakte. Destroy the objective. We got the bomb. Later ka glitch hai. I will try to fix it after today's matches are over. Abhi filhal time nahi hai, nahi to abhi bhi fix karne ka soch raha tha, but time nahi. Target down. क्या लगता है सौरभ कौन जीतेगा? क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि अटैकर मतलब बहुत ही एग्रेसिव प्ले खेलते हुए और डिफेंडर के खाते पे अभी तक एक भी पॉइंट नहीं, टोटली 0 पॉइंट. सो क्या लगता है सौरभ कौन जीत रहा है, कौन जीतेगा? मुझे तो लगता है ये मैच भी फुल ऑन डोमिनेशन पे जाएगा. तो सौरभ से ये मैच भी फुल ऑन डोमिनेशन पे जा सकता है क्योंकि lost that round but it's not over yet. Ready पहले up. का जो मैच हुआ था उस पे टोटल डोमिनेशन हुआ था रैम्पेज टीम द्वारा. दे वर प्लेइंग विद देयर ओपोनेंट लाइक देयर ओपोनेंट आर चाइल्ड्स. द एनिमी हैज द बॉम्ब. बच्चे की तरह खेल रहे थे उनके साथ. अभी लेट्स सी क्या होता है. डिफेंडर को 3 राउंड मिल गया. टारगेट इज 4. सो अगर डिफेंडर को एक और राउंड मिल जाता है तो आई थिंक द गेम विल बी ओवर. So here is the first kill.
first kill from the defender side. Attackers have planted the bomb, so it's defender's time to go there and defuse it. Only one attacker is alive, but five defenders are alive, so I think it will be really hard for the attacker to stop the defenders from defusing the bomb. Bomb defused. Okay, so the bomb got defused. Lockdown round, but it's not over yet. What was the ready attacker up. Doing? Rather than guarding the bomb. So, ये round bootstrap को जाता हुआ. ये match best of three चल रहा है, तो अभी देखते हैं next में कोई बाजी पलटता है क्या. So after the first round, we can see that Bootstrap got an easy win. अभी next शायद frontline होगा, तो frontline पे देखते हैं Team Ecology कुछ कर पाता है कि नहीं. अभी तक तो Bootstrap मतलब अपना ही domination दिखा रहे हैं अपने इस map पे, पिछला जो map हुआ था. अभी frontline पे crossfire होगा, so कॉल ऑफ ड्यूटी, मैंने जितना भी कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल खेला तो फर्स्ट मैप जो आता है वो फ्रंट लाइन ही आता है मोस्ट ऑफ द टाइम. आई थिंक एवरीवन इज फेमिलियर विथ इट. मैच स्टार्ट होते होते हम लोग थोड़ा कमेंट पढ़ लेते हैं, अगर कोई कमेंट आया हो तो. ओके, कितने बजे बिगिन होगा गेम? गेम हैज ऑलरेडी बिगन माई फ्रेंड. अभी देखने में मजा आ रहा है. थैंक यू ब्रदर, थैंक यू राघव कुमार. श्वेतव्रत नाथ, वाओ, वी नीड सच इनिशिएटिव इन द फ्यूचर ऑल्सो. गुड गोइंग Casters and beat the best of luck to teams. Yes, Shetabratanath. Yes, Siktam. I hope you are also participating in this event. Shetabratanath, I hope tumne FIFA ke liye bhi register kiya hoga. You are a good player in FIFA as well. Players are not ready. Requesting all the players to get ready because iske baad aur bhi matches hoga. इसके बाद का मैच है ट्रिनिटी वर्सेस रूथलेस. तो ये मैच ख़त्म करने के बाद मतलब ये दोनों टीम के बीच में जो बेस्ट ऑफ थ्री होगा ये ख़त्म करने के बाद हम एक और 10 या फिर 15 मिनट का एक ब्रेक लेंगे. उसके बाद हम लोग मूव ऑन करेंगे तीसरे गेम के तरफ, मतलब तीसरे वर्सेस गेम के तरफ. So the second match has also started. Let's see, team. Team Ecology कुछ कर पाता है कि नहीं, क्योंकि first जो map था उस पे तो बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था. It was 0-4. Still अच्छे खेले लोग.
match has already started. जो साइंस पार्ट है डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन साइंस पार्ट जो है उससे है गबरू 5 आल्सो किल यहां पे 2 किल मिलता हुआ टीम कॉलेज को है और 5 किल मिलता हुआ टीम एजुकेशन साइंस को जिनका नाम है टीम किल्स हियर अच्छा जाता हुआ मैच अभी भी लगता ही है मैच कॉन्टेस्ट पे जाएगा क्या लगता है लुइस मिशेल लुइस क्या लगता है ये मैच क्या होगा क्योंकि पहले का जो मैच हुआ था उस पे टीम इकोलॉजी को बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था अभी लगता है क्या होगा होगा क्या थोड़ा तो कमबैक का आसरा दिख रहा है मुझे शायद कुछ हो जाए अगर 2-3 किल पहले ले ले अगर टीम इकोलॉजी थोड़ा इजी होगा शायद कि टीम इकोलॉजी को अगर आगे जाना पड़े अगर आगे जाना है तो किल्स चुराना पड़ेगा कहीं से भी हो या किसी बिल्डिंग के ऊपर से भी हो या फिर पीछे से भी हो कोई स्नेक पिक हो लेकिन किल्स मिलना चाहिए अभी टोटल नंबर ऑफ किल्स है 9 टीम इकोलॉजी और 15-16 टीम बूटस्ट्रैप फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन साइंस पार्ट इंडिविजुअल किल्स का बात टीम इकोलॉजी का थर्ड जेट किल दीपायन 0 एनिमी एक्सेस 1 गोलियाथ इनकमिंग नाइटमेयर 1 कब्रू 6 एनिमी एक्सेस 1 गोलियाथ इज लैंडिंग टीम एजुकेशन का बात 3-0-3-3-10 जेन स्टेलियन लगता है जेन मलिक और सिल्वेस्टर स्टेलन का नाम मिला कि लेकिन पता नहीं ये स्मोक कहाँ पे था गबरू 55 ये स्मोक कहाँ पे डाला अपने टीम के लिए था के लिए था कुछ भी पता नहीं चला ओके सो वी हैव विटनेस्ड ए नाइफ किल हियर वेरी गुड नाइफ किल फ्रॉम गबरू फ्रॉम टीम इकोलॉजी So, as we can see, we are going to see the team. और कैंपिंग की वजह से गबरू मारे गए थे शायद उन्होंने भापा नहीं था कि कैंपिंग करेंगे 3-4 लोग मिलके एक ही रूम के अंदर टीम बूटस्ट्रैप ने अच्छा स्ट्रेटेजी खेला है और इधर भी टीम बूटस्ट्रैप जीत गया अभी 60 किल्स का स्टेक शुरू हुआ है तो देखते हैं कौन पहले 60 किल्स पे जाता है एज ऑफ नाउ मेरे को तो लग रहा है कि टीम एजुकेशन जो टीम बूटस्ट्रैप के नाम से रजिस्टर किया है टूर्नामेंट पे ये पहले जाएगा पर गेम है कुछ भी नहीं कह सकते हम भी जब गेम खेलते हैं मोस्टली हम लोग वैलोरेंट खेलते हैं तो लास्ट राउंड पे जाके बहुत बार हारा है हम लोगों ने और ये स्पेशली हम लोग हमारे टीम के साथ ही होता है लास्ट पे जाके ही हारते हैं हम लोग सो द टोटल किल टैली इज नाउ 35-21 फ्रॉम इकोलॉजी एंड 35 फॉर टीम आल्सो कॉल्ड आल्सो नोन एज भी कुछ स्किल्स मिलता हुआ इकोलॉजी को इसके बाद इकोलॉजी का 20929 और सुजीत अच्छा खेलते हुए टीम इकोलॉजी से और अगर एजुकेशन का बात करें तो अपना बेस्ट ही दे रहे हैं लेकिन
जेन मलिक और सर्वेस्टर स्टिलर, मतलब जेन स्टिलर बहुत अच्छा खेलते हुए 20 किल्स तक पहुंच गए। क्या ये इंडिविजुअली इकोलॉजी से ज़्यादा किल्स ले पाएंगे? लेट्स सी। टीम इकोलॉजी का अभी टोटल 25 और इंडिविजुअल 20। अभी टीम इकोलॉजी आगे बढ़ते हुए शायद आगे बढ़ जाए, क्या पता। 29 vs 44। I'm still looking for Dipan Bhatt's first kill. अभी तक उन्होंने अपना खाता भी नहीं खोला है, सो क्या पता कोई ये बोल दे कि नीचे से चार्ज कर रहा है। लेट्स नॉट मेक इट मोर टॉक्सिक। सो टीम एजुकेशन या मतलब टीम स्पोर्ट्स रेट का अगर बात करें तो उनका इंडिविजुअल किल है 5, 4, 5, 10, 25। डिफेंड बट अभी भी अपना खाता नहीं खोल पाए। थार्जेट 2 किल्स, डिफेंड बट 0, सुजीत 14, नाइटमेयर 2, गब्रू 12। अगर डिफेंड बट और थोड़ा साथ देते अपने टीम का तो शायद कुछ हो सकता, क्योंकि गब्रू और सुजीत दोनों मिलके पूरे टीम को कैरी कर सकते हैं। पॉसिबल टू प्लेयर्स टू कैरी फाइट द स्क्वाड। नाइफ से किल करते हुए लेट्स रीड सम कमेंट इफ देयर आर एनी। यस सूरज देव सिंस विल फाइट नाउ बाय इकोलॉजी। यस यस ब्रदर, इकोलॉजी इज शोइंग सम फाइट बट एनिमी यूएवी स्पॉटेड। मेरे को नहीं लगता कि कुछ हो पाएगा, क्योंकि 35 किल्स वर्सेस 57 और 60 चाहिए, तो अभी तो दिल्ली बहुत दूर है। क्या नहीं, अभी पूरा जला के मार दिया एक को। Is that a flamethrower? Is that a, yes, I think it's a flamethrower. I think it's a flamethrower from Ghost Rider 2. Easy win. Easy win, 39 versus 60. Team Bootstrap actually dominating team ecology. Saito brother, not my god, knife kills, boxing glove kills, damn. Yes, yes brother, team Bootstrap has shown some really good skills. So, ये match भी खत्म होता हुआ, तो इस match के आखिर में score है 2-0. So, तीसरा map हमको conduct करवाना नहीं पड़ा. तो यहाँ से team Ecology eliminate हो जाएगा और team Bootstrap इस tournament पे आगे चला जाएगा. सो यहाँ पे हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक 10 to 15 मिनट्स का, सो दैट द अदर टीम्स कैन गेट रेडी और आगे का कास्टिंग हम सब साथ में मिलके संभालेंगे। राघव कुमार, नाइस गेम। यस यस ब्रदर, इट वाज अ नाइस गेम एंडेड। इकोलॉजी हैज शोन ए रियली गुड फाइट ऑन द सेकंड मैप। फर्स्ट मैप में उनका कोई चांस नहीं बना था, क्योंकि डोमिनेट कर दिया था पूरा Bootstrap ने। इकोलॉजी का कोई चांस नहीं बना था, लेकिन सेकंड मैप में उन्होंने काफी अच्छा कमबैक किया था। द कमबैक वाज रियली अप्रिशिएटेबल, द कमबैक वाज रियली कमेंडेबल। 60 and 39। यस, एंड ओनली टू प्लेयर्स वेयर कैरिंग द होल टीम, होल इकोलॉजी टीम। कुडोस टू दोस प्लेयर एंड गुड लक फॉर द अपकमिंग टूर्नामेंट्स। Thank you, and we are taking a short break now.
So we are back again after taking a short break. It was not that short actually, short break क्या कि मैंने 15-20 मिनट का ब्रेक ले लिया क्योंकि टीम को भी रेडी होना था. तो लेट्स सी, टीम ना आया. अभी पूरा टीम आ चुका है. लेट्स सी द फिक्चर, अभी किस किस का मैच है. अभी ट्रिनिटी वर्सेस रूथलेस. So it's time to start the match. I'm requesting the admin to start the match now so that we can watch the beautiful gameplay. You can enjoy it. As we राजा all know, this is a weekend and we should enjoy the weekend. And I think we are enjoying it. Yes, Priyam. to WhatsApp the links. So, अभी दूसरा मैच शुरू हो गया. लेट्स सी, द काउंटडाउन बिगिंस. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. हंटर ओपी क्या कर रहे हैं पता नहीं, शायद गन से कुछ ओपी शॉट दिखाएंगे. लेट्स सी, इट्स टीम रूथलेस वर्सेस टीम ट्रिनिटी नाउ. Who gets the first kill? Team Trinity got 3 kills. Lost the lead. Got 3 kills. Six versus three. Enemy UAV spotted. Heads up. And hostile Six UAV spotted inbound. It was a good nade kill. 11 versus Bomber has 3. already killed 9-9. Okay, so Bomber has already got 10 kills. It was 9, as Priyam said, it was earlier 9, but abhi 10 kills ho gaya. 10 3 10 4 0 0 0 0. Trilex, Arco, Pankaj 0 0 0. और उधर अगर हम दूसरे टीम पे देखेंगे तो किल का 1-0, 2-0, 3. छठा प्लेयर होता तो शायद 1-0, 2-0, 3-0 होता. हंटर के हंटर जस्ट गॉट स्मैश्ड बाय हिज ओपोनेंट. टीम ट्रिनिटी हैज गॉट 18 किल्स एंड रूथलेस गॉट 9. रूथलेस तो नाम से ही सिर्फ रूथलेस लग रहे, क्योंकि ट्रिनिटी यहाँ पे रूथलेस के बाद बहुत सारे 2000 फुट जगह इनका बहुत कास्टर पैनल हियर एज वेल. शोर ऑफ दैट एंड प्रियम आई थिंक कैन कास्टिंग हियर. इट्स अप टू यू. एनिमी यूएवी स्पॉटेड. एनिमी यूएवी स्पॉटेड. कास्टिंग चार्ज टू प्रियम. बॉम्बर एक्चुअली बॉम्बर यहाँ पे कुछ ज्यादा ही रुथलेस खेल रहा है लग रहा है. आसानी से 28 किल में से 16 किल बॉम्बर नहीं निकाल रहा. अच्छा फ्लैंक करते हुए अदरवाइज यू जॉइन द कास्टिंग ग्रुप.
यहाँ पे तो कंपटीशन ही नहीं लग रहा है. Just see the team ruthless has 21 kills and bomber alone has 21 kills. 21. वही मैं बोलने वाला था. कोई कंपटीशन ही नहीं है. ruthless versus bomber होता तो शायद कुछ हो सकता था. Hunter अच्छा मारते हैं. Hunter की तरह ये warlord वगैरह कुछ मारने तो अच्छा होता. हंटर अपने ही टीममेट पे गोली चलाते हुए ये अभी क्लूलेस हो गए. रूथलेस से क्लूलेस हो गए. किल भाई हंटर. अच्छा स्नेक पिक. ट्रिनिटी इजीली टच कर लेगा. 46 seconds. फिर आउट नहीं होना था क्योंकि किसी और को ये सब आता नहीं, इसीलिए हम लोग इन है मोबाइल गेम के लिए. मोबाइल गेम कास्टिंग के लिए आपको अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करने के लिए मैं ट्राई करूंगा कल अपने एक मोबाइल गेमर दोस्त को कास्टिंग चेयर पे बुलाऊं. टूर्नामेंट वगैरह कंडक्ट करवा. ओके सो 100 किल टैली शुरू हो गया है और ट्रिनिटी 56 ऑलरेडी और रूथलेस अभी तक 50 किल नहीं कर पाया. Trinity is 29, Bomber. Bomber शायद half century ही कर लेंगे. Bomber 29, Real from a 16. 4, Arco 7, 3 legs 5. And on the other hand, Kangar 5, or Kangar or Chandra 5. Demo Prio or Demo Priya. Let it be like city is working. अगर टीम रूथलेस मिलके बॉम्बर को रोक पाए तो शायद कुछ हो सकता है. हाँ ये हो सकता है. अगर ये लोग कैंपिंग वगैरह करेंगे बॉम्बर को मार दे शायद कि बॉम्बर बहुत अच्छा खेलते हुए बहुत अच्छा मारते हुए 31 किल्स का अकेला हो गया और टीम रूथलेस का 36 किल्स. तो ये बेसिकली टीम रूथलेस वर्सेस प्लीज इंक्लूड मोबाइल लेजेंड. आई थिंक इट इज मोबाइल लेजेंड देयर टू सपोर्ट एमएल. Mobile Legends is a banned game, so we actually can't include that in the university tournament. Congratulations to Education. Yes, Education has already won. बहुत लोग नहीं खेलते. हाँ yes, तभी तो बहुत लोग नहीं खेलते. Plus ये banned game है, so नहीं कर सकते. देखिए ये आप Mobile Legends लिखने से ही वो comment show नहीं कर रहा है, क्योंकि ये banned game है India पे. अरे भाई भाई CS versus CS. हाँ CS versus CS यहाँ पे कोई भाईचारा नहीं है गेम पे. CS आए सामने या फिर एजुकेशन आए कुछ नहीं कर सकते. CS versus CS क्योंकि ऐसे ही मैच को पिक किया था गूगल रैंडम नंबर पिक. ट्रिनिटी जिंदाबाद. यस ट्रिनिटी जिंदाबाद. एक्चुअली ट्रिनिटी इज डेस्ट्रॉयिंग देयर ओपोनेंट. उसके बाद क्या आया लगता है बम्बर को थोड़े हाथ तो इन लोगों ने रोक लिया है. बम्बर को नहीं कहाँ पे रोका है. 40 किल्स हो गया है. ये हाफ सेंचुरी मार देंगे मेरे को लग रहा है क्योंकि 12 किल्स अभी भी रिमेनिंग है. बम्बर ने अभी रॉकेट लॉन्च कर दिया तो स्ट्राइक पे अगर कुछ किल्स मिल जाता है ब्रेकिंग किल्स. हाँ बम्बर ने तो अपना
काम कर दिया, बाकी पूरे टीम का काम थोड़ा बहुत। एनिमी यूएवी स्पॉटेड। शॉट आउट टू कस्टर्ड प्रियम, यस बिग शॉट आउट टू कस्टर्ड प्रियम। रूथलेस, हाँ रूथलेस या, बट दे आर प्लेइंग द गेम सो वी कांट लाफ एट रूथलेस बिकॉज़ दे आर शोइंग फुल लेवल ऑफ स्पिरिट। हंटर लॉल, हंटर वैसे अच्छा मार रहा है, 19 किल्स हंटर का। ऑब्जेक्टिव ऑलमोस्ट कंप्लीट, कीप इट अप। कस्टर्ड ओएमजी रूथलेस से क्लूलेस, हाँ रूथलेस ने रूथलेस हो गए जो अपने टीममेट को मार रहे थे। तो बम्बर का हाफ सेंचुरी नहीं हो पाएगा, अभी वो कमबैक करके कोई फायदा नहीं है। अगर ये कमबैक हाँ हाँ वही वही मैं बोला था कि बम्बर को थोड़े हद तक रोक दिया है। हाँ बम्बर को मतलब रोक दिया था और हाँ जो भी हो 160 गेम इज ओवर। मतलब एक इजी विक्ट्री मिलता हुआ ट्रिनिटी को। लेट्स सी सम कमेंट्स, तब तक दूसरा गेम लोड हो जाएगा शायद। जस्ट अ मिनट। It's a draw. Stand down. भाई PUBG और Mobile Legend का अलग क्रेज है, लेकिन PUBG और Mobile Legend दोनों ही बैंड है ब्रदर, सो कुछ नहीं कर सकते। हाँ मेरे को पता है कि बहुतों के मोबाइल पे अभी भी पड़ा हुआ है, बहुत लोग खेलते भी है, लेकिन हमको ये एक यूनिवर्सिटी लेवल का कंपटीशन है तो गवर्नमेंट का रूल मान के ही चलना पड़ेगा। PUBG नहीं सर, BGMI। हाँ एक्चुअली PUBG नहीं, BGMI। PUBG तो बहुत पहले बैन हो गया था, BGMI बन के रिटर्न आया था लेकिन वो भी बैन हो गया, गवर्नमेंट का कुछ इशू था, उस पर बात नहीं करते नहीं तो लफड़ा हो जाएगा। बिग फैन सर, बिग फैन, बिग फैन। निंजा 010, ओके सो निंजा, निंजा मीन्स द कास्टर, ओके निंजा। कल शायद तुम मेरे साथ कास्टिंग चेयर पर रहोगे गेम पे कास्टिंग करने के लिए, अगर तुम वही निंजा हो। तो अच्छा कास्टिंग देखने को मिलेगा। बहुत दुख जीवन में, हाँ बहुत दुख जीवन में है, लेकिन दुख बांटने से ही दुख कम घटता है, तो बांट लो यहाँ पे। किसका फैन हो सर, ये मेरा बात कर रहा है, ऑक्टर्नल गेमिंग, ये निंजा मेरा बात कर रहा है, हम लोग दोस्त ही है। इन्फर्नो गेमिंग सैडली दोज आर बैंड सो कांट इंक्लूड इन टूर्नामेंट्स, यस यस सत्यव्रत, एग्जैक्टली बैंड गेम्स कांट बी इंक्लूड इन द टूर्नामेंट बिकॉज यूनिवर्सिटी लेवल का है तो लफड़ा हो जाएगा बाद में। प्लेयर से अच्छा कास्टर का फैन जानू मैं तो, प्लेयर से अच्छा कास्टर का फैन जानू मैं तो, ये मतलब समझ में नहीं आया लेकिन पढ़ के अच्छा लगा। कोई ऑफेंड हो सकता है बट मोबाइल लेजेंड इज सो अंडररेटेड, इट माइट बी ए गुड गेम, इट माइट बी अंडररेटेड। एक्चुअली आई एम नॉट इनटू मोबाइल गेमिंग सो आई डोंट नो एग्जैक्टली। कल हमारे कास्टर ओपी को बुलाएंगे तो वो बोल पाएंगे मोबाइल लेजेंड का क्रेज कितना है क्या है, देखते हैं क्या होता है आगे। थिंग इज जितना भी क्रेज हो लेकिन हम एक बैंड ऐप को सेंट्रल यूनिवर्सिटी के प्लेटफॉर्म पे नहीं ला सकते। ये इसका रिजल्ट वगैरह भी हमारे वेबसाइट पे जाएगा और पोस्टर वगैरह भी वेबसाइट पे लगा हुआ है, सो अगर UGC वालों ने देख लिया कहीं से भी तो प्रॉब्लम हो जाएगा। एक अगर पूरा साइज ब्लॉक के वजह से अगर पूरा यूनिवर्सिटी का नाम खराब हो तो वो तो ओके सत्यव्रत, यस थैंक यू सत्यव्रत फॉर बीइंग ए गुड कमेंटर एंड थैंक यू फॉर हेल्पिंग मी आउट इन द कमेंट सेक्शन। सेवेज कास्टर रूथलेस से क्लूलेस, हाँ भाई कितने बार बोलेगा। निंजा A010, हाँ निंजा अभी अगर फ्री हो तो अर्जुन के डिस्कॉर्ड पे आ जाओ, थोड़ा
कास्टिंग, इनको प्रोफेशनल कास्टिंग दिखा देते हैं अपने साइड से। आ जाओ जल्दी से, अगर आ रहे हो तो अच्छा माइक लेके आना, तुम्हारा घटिया वाला माइक लेके मत आना। तुम्हारा माइक में बहुत बहुत अच्छे से मतलब सुरीला आवाज निकलता है, स्टैटिक साउंड। निक्सस, या या आई गॉट यू सर, यस सॉरी बट इट इज व्हाट इट इज। अभी दूसरा मैप शुरू, इट इज व्हाट इट इज। अभी तक ज्यादा कंपटीशन देखने को नहीं मिला है। अभी देखते क्या, आशा करते हैं अभी थोड़ा कंपटीशन देखने को मिलेगा। कोऑर्डिनेशन अच्छा रहा टीम में। प्लीज वेलकम आवर निंजा गाइ। ओके थैंक यू। ओके सो निंजा प्लीज कास्ट कीजिए। यहां पे थोड़ा ग्लिच हो गया है गेम का, इसकी वजह से हम लोग एनिमी पीओवी चेंज नहीं कर पा रहे, लेकिन जो भी है यही थोड़ा हेल्प कीजिए हमको। कोई बात नहीं, हम करेंगे। अब भी मजा आएगा ना वीडियो करके देता हूँ। Enemy taking Bravo. इसके नाम पे लोग का नाम हंटर ओपी। Enemy has Bravo. हंटर ओपी का ही पीओवी दिखेगा ना? हाँ, हंटर ओपी का पीओवी दिखेगा, लेकिन पूरा गेम कवर करो क्योंकि ग्लिच की वजह से वो कैप्चर्ड ए होता है सिमुलेटर पे। We captured C. Sniper down. अच्छा अच्छा, ऐसा है क्या? ये डिमोलिशन चल रहा है वैसे। उससे पहले मैं पूछ लूं, बॉम्बर कितना किल करेगा बता दो पहले। 50 मारेगा भाई, अभी मार रहा है उस लड़का, अच्छा मार रहा है। अंतर यहाँ पर एडीएस खोल के बहुत कुछ करना चाहते थे, लेकिन हाथ में कुछ नहीं लगा, उल्टा उनका ही किल दे दिया उन लोग को, ये गलत हो गया अंतर के। अंतर फिर से दो किल लेते हुए अपने टीममेट को एक गोली चला रहे भाई। मुझे नहीं लगता बॉम्बर इस बार 50 कर पाएगा। बॉम्बर इतना शांत कैसे बैठा है? एक किल दो किल देखो, हंटर लगता है बॉम्बर को मारना है, किसको नहीं मारना है। मैप पता नहीं है शायद बॉम्बर को, मैप पता नहीं है शायद। एडवांटेज मिल गया है वैसे, किसी ने नोटिस किया क्या? रूथलेस पे एडवांटेज मिला हुआ है। हां रूथलेस, हां 20 के पहला मैच का जो पहला मैच अभी अभी हंटर ने बहुत अच्छा किल लिया, और यहां पर हंटर मर गए। हंटर कुछ करना चाहते हैं अपनी टीम के लिए, लेकिन 35 हो गया भाई, मार रहे। अरे हंटर भाई वो बात हो गई कि आपने मैं शेयर। और यहाँ पर हंटर के सामने एडीएस कोल के बहुत ही शानदार एक नॉक निकल रहा है, किल ही हो गया। हंटर को किल्स मिल रहे हैं भाई, हंटर अभी पिछले मैच से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, देखते हैं हंटर क्या कर पाएंगे। दौड़ते दौड़ते उनका पसीना निकल आ रहा है, और अभी यहाँ पर गिर गए। इनके ऊपर शायद किसी ने यूएवी मार दिया। हंटर अगेन जाते हुए दो बुलेट खाते हुए फिर से, भी क्या कर रहे हैं इधर? अरे गेम ही खत्म हो गया, पिछला मैच 100 का था ना? ऑब्जेक्टिव ऑलमोस्ट कंप्लीट, कीप इट अप। अभी 500 हो गया ना? हां अभी 100 हो गया। कैप्चर द ऑब्जेक्टिव्स। बॉम्बर का कितना है? बॉम्बर नॉकिंग, सिर्फ अभी नॉकिंग है। एनिमी हैज ए, लेकिन फिर भी शायद टॉप फ्रेगर है शायद। वी कैप्चरिंग ब्रावो, वी लॉस्ट द लीड। It's up team. Enemy UAV spotted. कैलकुलेशन मुझे समझ नहीं आ रहा है। मेरे को भी 53 किल कैसे, और इतना कम किल इंडिविजुअल प्लेयर का। पॉइंट्स का कुछ लूजिंग सी। मैं भी ये देख रहा हूं 9746 से 53 कैसे हो रहा है। हां हंटर किलर ड्रोन इनबाउंड। ओ अच्छा, ये तो प्लस 100 कुछ मिल रहा है, अगर वो एरिया कैप्चर करते तो उनको पॉइंट मिलता है। हां ये एरिया कैप्चरिंग का है। एनिमी टेकिंग बी। ओह वो देखो सी और बी। पॉइंट ए पॉइंट बी पॉइंट से जो कैप्चर कर रहे हैं उनको पॉइंट मिल रहा है। दिस इज अबाउट बॉम्ब प्लांटिंग एंड डिफ्यूजिंग, नॉट जस्ट किल। अच्छा तो हंटर, अच्छा यूट्यूब में सत्यव्रत का कमेंट आया है कि पॉइंट बेस्ड होता है डोमिनेशन में। अच्छा किल्स काउंट नहीं होता शायद। कैप्चर एंड डिस्ट्रॉय different thank you satyabrata using charlie that aur likha whoever holds the position longest
हाँ ये तो ये बीजीएमआई भी बिता प्रेडेटर मिसाइल इनबाउंड अच्छा तो ये हंटर ऑफ अपने आईडी की बटन क्या चीज चले गए इनको शायद कहीं ना कहीं पता चल गया कि नहीं होने वाला अब नहीं होने वाला ये छोड़ दिया भाई छोड़ दे ऐसे चल रहा है मतलब कि यहां पे 90 हो गया एनिमी यूएवी स्पॉटेड एनिमी यूएवी स्पॉटेड ट्रिनिटी ने तो ट्रिनिटी ने रुथलेस के मुंह से मैच ली सीन के ले लिया हां क्योंकि पहले रुथलेस का एडवांटेज चल रहा था लेकिन वो देखो ट्रिनिटी के पास सी और वी कैप्चर डे और रुथलेस के पास सिर्फ ए कैप्चर डे तो ट्रिनिटी वैसे ही जीत जाएगी फिर से ट्रिनिटी और इसी के साथ हाँ ये मैच भी खत्म होता हुआ क्योंकि 2-0 अभी तक कोई अच्छा कंपटीशन ही देखने को नहीं मिला एक अच्छा कंपटीशन देखने को मिलेगा तो कास्टिंग में भी अच्छा लगता है पबजी पीसी लगाओ भाई पबजी पीसी भाई पीसी प्लेयर्स उतना ज्यादा नहीं है लोग मोबाइल पे लगे हुए हैं तो सॉरी रीड द कमेंट्स YouTube तो इनको पहले वो कर देते हम देखो थोड़ा थैंक यू एवरीवन फॉर व्हाट अच्छा मैंने 6 मारे मेरे गन का नाम देखो थोड़ा Okay, so it's time to read the comments. Okay, so let's read the comments. जब तक हमारा एडमिन सबको निकाल के नया टीम रेडी नहीं कर लेते अभी शायद हम लोग ब्रेक नहीं लेंगे थोड़ी देर में ही शुरू कर देंगे तो लेट्स रीड द कमेंट्स नाउ ओके सो हम लोगों को ये पता चला है कि 9:45 में नेक्स्ट मैच है तो वी हैव मोर देन 15 मिनट्स अभी कमेंट्स पढ़ के फिर हम लोग एक छोटा सा ब्रेक लेंगे फिर शुरू कर देंगे नेक्स्ट मैच सो कमेंट्स पढ़ते हैं बॉम्बर हैकर नहीं मेरे को नहीं लगता कि ये हैकर है क्योंकि ये अच्छा खेल रहा था बंदा बॉम्बर मार रहा है हाँ बॉम्बर मार रहा था लास्ट मैच का हैक्स लगाना भूल गया तो शायद इसलिए इजी किल्स नहीं हो रहा कुछ नहीं कह सकते ब्रदर हैक्स था क्या था लेकिन अच्छा खेल रहा था बंदा बेटे तेरे सपनों में मारेगा बस वो भी तेरी अच्छे से पता नहीं ये आप किसको कह रहे हैं एनीथिंग तो मेंशन कर देने से अच्छा होता पॉइंट बेस्ड गेम पॉइंट बेस्ड होता है डोमिनेशन में ओके थैंक यू सितब्रतो अर्जुन नो पर्सनल इश्यूज बस मुझे मजे ले रहा हां नो पर्सनल इश्यूज बट बस मजे ले रहा हां मजे लो बट पर्सनली मत जाओ वही मैं कहूंगा चैट सेक्शन को अगर टॉक्सिक नहीं बनाएंगे तो ही अच्छा है क्योंकि ये यूनिवर्सिटी लेवल का गेम है तो बहुत सीनियर्स लोग भी आ सकती है देखने स्कॉलर्स भी आएंगे मेरे जूनियर्स भी आएंगे तो लेट्स नॉट मेक इट मोर टॉक्सिक हूएवर होल्ड्स द पोजीशन लॉन्गेस्ट ओके अच्छा ठीक है से तो बता हंटर एएफके हां मेरे को भी लग रहा था एएफके ये हंटर ओपी की मम्मी आ गई हां शायद मम्मी चप्पल लेके आ गई थी इसलिए गेम छोड़ के चला गया लॉल हां वैसे वो वीडियो तुम लोगों ने देखा क्या मम्मी आके पूरा चप्पल की उस चप्पल से पूरा मारवार के चली गई वो लड़का गेम ही खेल रहा था बस हंटर का नेम नेट खत्म मतलब दिस ग्लिच नीड्स टू बी एड्रेस्ड मल्टीपल पीपल मस्ट बी ऑब्जर्वड यस वी आर लुकिंग इनटू दिस मैटर क्या देखते हैं क्या कर सकते हैं अगर मल्टीपल प्लेयर का वो करेंगे पॉइंट ऑफ व्यू देंगे तो शायद हमारे एडमिन को डिस्कॉर्ड पे रहना पड़ेगा और वो अपने मोबाइल से स्ट्रीम करेगा और उसके स्ट्रीम को हमको यूट्यूब पे स्ट्रीम करना पड़ेगा तो काफ़ी लॉन्ग प्रोसेस हो जाएगा लॉन्ग प्रोसेस का बात नहीं है क्वालिटी भी डिग्रेड हो जाएगा अभी जैसे कि 1080p पे मतलब क्रिस्टल क्लियर दिख रहा है सब कुछ तो वैसे नहीं दिखेगा
लेट्स सी, अगर कोई फिक्स निकलता है तो अच्छा है, अगर नहीं निकलता है तो हाँ पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल चेंज करना पड़ेगा, तो इसीलिए देखते हैं आज रात को क्या कर सकते हैं। बस आज के लिए ये थोड़ा बेयर विथ इट, इंशाल्लाह बॉयज प्लेड वेल, यस इंशाल्लाह। बॉम्बर इज अ गुड प्लेयर, आई एम हिज कोच अमृतनाथ, ओके सो प्लीज बी माई कोच एज वेल, क्योंकि मैं मोबाइल गेम्स उतना खेलता नहीं हूँ, तो अच्छा कोचिंग मिलेगा तो शायद खेल लूँगा। इन्फर्नो गेमिंग, हाँ देखा वो वीडियो, मम्मी जो मारी थी बच्चे को, हाँ, मैं वही वीडियो का बात कर रहा हूँ। श्वेतव्रत, ना लेट्स कीप द चैट क्लीन, नो टॉक्सिसिटी, एनी टॉक्सिसिटी विल बी रिपोर्टेड, यस श्वेतव्रत, आई विल मेक यू द मॉडरेटर, सो प्लीज डिलीट द चैट इफ एनीवन स्प्रेड्स टॉक्सिसिटी, लेट मी मेक यू मॉडरेटर एक्चुअली। रिक्वेस्ट देम टू लाइक एंड सब्सक्राइब। यस श्वेतव्रत, यू आर ए मॉडरेटर नाउ एंड प्लीज मॉडरेट द चैट एज यू आर डूइंग, एंड ऑल्सो एवरी वन, मैं सबको बोल रहा हूँ कि ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग शायद 6 महीने में यूनिवर्सिटी से निकल जाए, लेकिन ये चैनल रहेगा और यहीं पे सैंशिया का आने वाला सारा कंपटीशन वगैरह सब कुछ यहीं पे होगा, जो ई स्पोर्ट्स का कंपटीशन होगा। हमने बस एक ट्रेंड शुरू किया है, पहले सैंशिया पे हुआ था, तब पबजी था, पबजी और फीफा शायद हुआ था, तो हमने ये इस बार गेम काउंट बढ़ा दिया, सीएस को ऐड कर दिया, वेलोरेंट ऐड कर दिया। एक मिनट में अपना ये मिनिमाइज कर लेता हूँ ताकि तुम लोग मेरा ये अच्छा वाला वॉलपेपर देख लो साथ में। मेरे को बोलना ये वॉलपेपर कैसा है, किसी को चाहिए तो बोल देना, लिंक दे दूंगा। प्रीवियस मैच स्कोर्स प्लीज, प्रीवियस मैच का स्कोर, एक मिनट रुकना, रम्पेज वर्सेस बूट, नहीं पहले मैच में रम्पेज जीता था, सेकंड मैच पे बूटस्ट्रैप जीता था जो एजुकेशन से था, और थर्ड मैच पे ट्रिनिटी, अभी का जो मैच हुआ ट्रिनिटी, और अभी लास्ट एक और मैच करवाएंगे आज, उसके बाद स्ट्रिंग को आज के लिए ख़त्म कर देंगे। कल संडे है और संडे में बहुत मैचेस है, वेलोरेंट का भी है, सीएसगो का भी है, फिर इधर कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल का भी है। वैसे वीडियो वॉलपेपर में कैसे लगा वो भी बताओ, एक मिनट ये क्या ऐड आ गया, अच्छा अरे वेलो वाला कास्ट कर सकते हैं, हाँ वेलो वाला भी कास्ट करेंगे, ये क्या ऐड आ गया। पीसी गेम इजीली कास्ट हो जाएगा पूरा। अच्छा ये ऐड नहीं हटेगा, ठीक है मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ। वैसे वीडियो वाला वॉलपेपर में कैसे लगाया वो भी बताओ, हाँ ये वीडियो वॉलपेपर नहीं है एक्चुअली, ये स्टीम स्टीम से एक ऐप खरीदना पड़ता है वॉलपेपर इंजन बोल के, अगर पीसी पे मतलब स्टीम डाउनलोड करोगे, स्टीम पावर डॉट कॉम से स्टीम डाउनलोड करके उधर से वो कर लेना वॉलपेपर इंजन, वो 249 रुपीज़ का आएगा, तो उसको इंस्टॉल करने के बाद फिर उसके मार्केट प्लेस पे बहुत सारा वो मिल जाएगा वॉलपेपर वगैरह, फ्री का ही रहता है, पेड नहीं है, बस ये सॉफ्टवेयर खरीदना पड़ता है 249 का, बस उसके बस उसके बाद बस मजे ही लो। लेकिन हाँ सिस्टम अच्छा होना चाहिए थोड़ा बहुत, नहीं तो लैग मारेगा, दूसरे ऐप्स नहीं खोलेगा ठीक से, सो आई रिकमेंड कि एटलीस्ट 8 GB RAM और इंटेल का प्रोसेसर होगा तो एटलीस्ट i5 8 और 9th Gen। लैपटॉप में मैं मतलब वो कर सजेस्ट करूँगा कि मत ही लो, अगर गेमिंग लैपटॉप नहीं हो तो, नॉर्मल लैपटॉप हो तो मत ही लो क्योंकि लैग मारेगा। थैंक यू वॉलपेपर इंजन के लिए, हाँ वॉलपेपर इंजन के लिए थैंक यू, मेरे को नहीं स्टीम वालों को बोलो, और वैसे भी थैंक यू बोलने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो लोग 249 रुपीज़ चार्ज कर रहे हैं वॉलपेपर इंजन का। राघव कुमार, नेक्स्ट मैच कब से है, नेक्स्ट मैच ब्रदर 10 मिनट्स बाद है, अब एक ब्रेक लेंगे छोटा ब्रेक सा, ले लो, मैं आ रहा हूँ। हाँ एक मिनट अभी एक ब्रेक ले लेंगे। नेक्स्ट मैच का वो फिक्चर है कि टीम डेविल वर्सेस टीम आरएक्स, ये पहले मैच होना था लेकिन ये लोग शायद था अवेलेबल नहीं थे, तो उन लोगों ने अपना मैच रीशेड्यूल करवाया। मैच यहाँ भी इजीली रीशेड्यूल हो जाएगा अगर मतलब टाइम स्लॉट वगैरह अवेलेबल रहेगा, क्योंकि आप लोगों को पता ही होगा कल कल सेंशिया के ग्रुप में हमारे मतलब जो स्कॉलर दीदी है गुलाब शादी, गुलाब शादी ने बोला था कि ये कोई इंटरनेशनल लेवल कंपटीशन नहीं है, तो सबको चांस मिलना चाहिए, साइंस ब्लॉक का है तो सबको चांस मिलना ही चाहिए। हाँ किसी का प्रॉब्लम है तो
हम लोग एकोमोडेट कर सकते, तो इसीलिए ये कौन से डिपार्टमेंट का है? डिपार्टमेंट नेक्सस एंड आरएक्स। बीफर्म कुंटा, हाँ नेक्सस और टीम डेबिल, सॉरी टीम डेबिल वर्सेस टीम आरएक्स। तो एक बीफर्म का है, एक स्टैटिस्टिक्स का है, टीम आरएक्स बीफर्म और स्टैटिस्टिक्स का टीम डेविल है। सिद्धार्थनाथ, वेटिंग ईगरली फॉर सीएस एंड वैलोरेंट स्ट्रीम, होप एवरीवन विल एंजॉय टू द फुलेस्ट एंड साइंशिया इनवाइट्स यू ऑल द यूनिवर्सिटी पीप्स टू वॉच द स्ट्रीम एंड मेक ए सक्सेसफुल वन। यस यस सिद्धार्थ, यस बिल्कुल। पर पता नहीं जब मैं खेलूंगा तो मैच कैसे स्ट्रीम होगा, क्योंकि मैं तो अपने पीसी से ही खेलूंगा। अगर देखता हूँ किसी और को पकड़ पाता हूँ कि स्ट्रीम करने के लिए, तो मेरा भी मैच स्ट्रीम होगा, नहीं तो मेरा वाला जो मैच होगा वो स्ट्रीम नहीं होगा। और सीएस और वेलोरेंट में मतलब टीम्स आए हैं, उतना ज़्यादा नहीं आए हैं, तो हम लोग लंबा खींचने के लिए उसको बेस्ट ऑफ थ्री कराने का सोच रहे हैं, देखते क्या होता है। आपका रैंक वेलो में? ब्रदर फिलहाल तो मेरा रैंक सिल्वर पे खोला था, लास्ट प्लेट थ्री पे था, लास्ट एपिसोड पे। तो नया एपिसोड आने के बाद सिल्वर थ्री पे खुला था रैंक, अभी फिलहाल तो गोल्ड टू पे है। और टाइम नहीं मिल रहा है प्लेट या फिर डायमंड पे क्लाइम करने का, उसके पहले जो एपिसोड था उस पे डायमंड था, फिर डी रैंक हो गया। फिलहाल गोल्ड टू है, गोल्ड टू से अभी रैंकअप करूंगा, या साइंशिया का वो खत्म हो जाए, टूर्नामेंट वगैरह खत्म हो जाए, इवेंट खत्म हो जाए, फिर अगर टाइम मिलेगा तो रैंक अप करूंगा। टाइम नहीं मिलता वैसे, बेसिकली यही प्रॉब्लम है। ठीक है, सो अभी एक ब्रेक लेंगे।
So we are back again. इटे में मने ग्लव्स आ दी बार के बड़े लॉयल आने मने। यार शुरू। ओके ओके। अभी हम वापस आ गए ब्रेक के बाद। एक प्लेयर आ रहा है, उसने अभी इन्फॉर्म किया आ रहा है, ज्वाइन कर रहा है। तो उसके लिए वेट करते हैं और लेट्स रीड सम चैट्स, क्योंकि बीच में थोड़ा इशू हो गया था। एक मिनट, क्या क्या हुआ? आरएक्स बी फर्मा, हेलो शुभजीत, क्या चल रहा है? अच्छा, आपका रैंक, मैंने रैंक तो बोल दिया। शुभजीत रैंक ब्रॉन्ज 2 दिस एपिसोड। कीप गोइंग, कीप ग्राइंडिंग ब्रदर। ब्रॉन्ज से आगे सिल्वर आएगा, फिर गोल्ड आएगा, इजीली रैंक अप होगा। एनीवन नीड? जस्ट वेट, अभी मैच शुरू कर देंगे। अच्छा, चैट बाद में पढ़ते हैं, लेट्स स्टार्ट द मैच, क्योंकि वो टाइम काफी 5 मिनट क्रॉस कर गया। सो लेट्स स्टार्ट इट नाउ, आई एम एडमिन, सो लेट्स स्टार्ट। तो अभी क्या लगता है टीम का नाम क्या है? टीम का नाम है डेविल और आरएक्स। आरएक्स टीम डेविल, टीम आरएक्स ऑन द राइट साइड एंड टीम डेविल ऑन द लेफ्ट साइड। आरएक्स ऑन द राइट साइड, डेविल आरएक्स। ओके, और आरएक्स इज फ्रॉम बी फार्मा एंड डेविल इज फ्रॉम स्टैटिस्टिक्स आई बिलीव। यस, ओके। सो ये फार्मा वाले टीम डेविल को पहला किल मिलता हुआ, पहले 30 किल्स का टेली चलेगा, 1v1 हो गया है। पहला किल संजोग ने इधर से पहला किल लिया और पहले किल लिया। नाइस किल, नाइस किल्स भाई। तो अगला प्रोनाउंसिंग द नेम करेक्टली, टाइड फॉर द लीड। डोकला अबरे ने 3 किल ले लिया। UAV online. Taking a lead. अच्छा, मतलब निकल गया। अच्छा, क्या अपने टीम के लिए? मतलब क्या लगता है सर, इसमें थोड़ा कंपटीशन देखने को मिलेगा, क्योंकि काफी फाइट हो रहा है। लग तो रहा है इसमें थोड़ा कंपटीशन होगा। मुझे भी लग रहा है। बहुत अच्छा फाइट हो रहा है। नाइस हो रहा है। सामने सामने फाइट ले रहे, स्निक पिक ले रहे, मतलब पिलर के पास से वो ले रहे, पीक ले रहे, शोल्डर पीक ले रहे, और अच्छा किल निकाल दे रहे। और दो 12 किल में से 7 किल डोगला भाई 7 किल लेते हुए। मैं शायद मैं उनका नाम अच्छे से ठीक से प्रोनाउंस कर पा रहा हूँ। उधर शोभिक भी अच्छा खेल रहे हैं। डोगला भाई सही पोजीशन लेके बैठे हुए। हाँ, डोगला भाई एक ही पोजीशन के, हाँ उधर से आओ, आओ आप इधर से मारेंगे। शोभिक भी अच्छा खेलते हुए वैसे अपने टीम को कैरी कर रहे हैं पूरा। 8 किल उनका, हाइड्रा का 1 किल, मेंटल का 1 किल, नीरज का 2 किल, सईद मोहम्मद सईद आई बिलीव दैट इज मोहम्मद सईद का 0 किल। क्या वो अपना खाता खोल पाएंगे, देखते हैं। गया दोगला भाई अपना, दोगला भाई गया और शोभिक ने किल लिया। शोभिक इज प्लेइंग रियली बेटर। नाइस नाइस शोल्डर, नाइस शोल्डर। और पता नहीं ये क्या कर करेंगे। We're almost there. स्प्रे मार चुके हैं ऊपर से, लेफ्ट से इनको स्प्रे पड़ा था तो राइट से ये कवर। आई एम बैक। ओके ओके, लेफ्ट से स्प्रे पड़ा था तो राइट से कवर लेने की कोशिश में मारे गए। और अच्छा खेल दिया दोगला वैसे इस बार। अच्छा प्लेयर सभी अच्छे हैं, बहुत अच्छा फाइट दिख रहा है यहाँ पे। 25-25 बहुत, मतलब तीसरा मैच, तीसरे मैच में बहुत अच्छा, बहुत ही मतलब रोमांचकर मैच। दोनों टीम के सेम अपने अपने फील्ड पे एक्सपीरियंस है,
30 टेली खत्म हो गया, 29-30, ये काफी अच्छा मैच हमको देखने को मिला, बहुत अच्छा मैच हमको ये देखने को मिल रहा है। दो मैच के बाद पहले के दोनों मैच तो ये फाइट होगा भाई, इसमें फाइट होगा। हाँ, ये लग तो रहा है कि इसमें फाइट होगा। मैं मोबाइल पे खेलते हैं अभी, ये कॉल ऑफ ड्यूटी ये पकड़ लो, ये मोबाइल पे अपने एनिमी को कैसे दिख पाते हैं, इतना छोटा स्क्रीन है। ये अप्रिशिएट करने वाली बात है सच में, किसी गेम में जितना आसान होता है मोबाइल में उतना आसान नहीं होता। हमको 24 इंच के स्क्रीन पे भी अच्छे से नहीं दिखता, हमारे एक बहुत अच्छे प्लेयर है उनको 24 इंच स्क्रीन पे भी बॉम्ब नहीं दिखता, अभी वो फिलहाल यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, तो हम किस करवाते हैं इनसे। तो 24 इंच पे भी एनिमी अच्छे से नहीं दिखता, लेकिन हैट्स ऑफ टू दिस प्लेयर्स जो 6 इंच 6.5 इंच के मोबाइल पे भी इतने अच्छे से एनिमी को। दोगला भाई हमारे वो फिक्स स्ट्रेटजी पे खड़े रहते हुए, हां दोगला भाई फुल कैंपिंग, फुल कैंपिंग, आओ तुम आओ हम मारेंगे, हम आगे जाएंगे एनिमी डाउन। अच्छा स्ट्रेटजी, आप ये अपनी टीम आरएक्स को पछाड़ते हुए डेविल बहुत आगे निकल गया है, 42-33 टीम आरएक्स को मतलब उतना किल नहीं मिला स्विच होने के बाद, देखते हैं क्या होता है। 44 and 30, 45 and 34 अभी ये क्या निकाल लिया, सेंट्री गन डिप्लॉयड, ये तो कुछ घातक सा लग रहा है। हाँ ये तो कुछ ऑटोमेटिक मशीन, ऑटोमेटिक मशीन, मशीन गन, मशीन गन, अरे भाई खत्म पूरा, मतलब इस साइड से आओगे तो मारे जाओगे। और ये स्कैनर या टैबलेट निकालते हुए अपना आईपैड, बहुत अच्छा आईपैड, आईपैड 9 जनरेशन, बहुत ही अच्छा रेजोल्यूशन वाला कैमरा भी अच्छा है। वो बोलते हैं कि आईफोन की कंपनी का टेबल। हाँ हाँ हाँ, ये हमारे एक इफ यू नो यू नो, हमारे एक विशिष्ट मतलब जान पहचान के आदमी ने बोला था कि जो आईपैड है, उन्होंने आईपैड नहीं बोला था, उन्होंने बोला था ये टैबलेट आईफोन की कंपनी का है, तो इट इज व्हाट इट इज, इफ यू नो यू नो, इफ यू नो यू नो। जैसे कि हम देख पा रहे हैं मतलब पूरा पछाड़ते हुए आगे जा रहे हैं, 53 and 38, मतलब पहले बहुत कंपटीशन हो रहा था लेकिन अभी कंपटीशन दिखाई नहीं दे रहा है, ये मतलब एक ही तरफ मैच खींच रहे हैं। 55-38 और शोबिक विल ने अपना गेम प्लान चेंज किया है। हाँ शोबिक से मेरे को याद आया, मेरा एक दोस्त है आर्मी पे, शायद वो ही खेल रहा है क्योंकि उसका एम तो अच्छा होना चाहिए। शोबिक 19 किल्स, दोगला 25 किल्स, रियली अप्रिशिएटेबल। We can see some good gameplay here. Okay, so Dogla has changed his strategy. फिर भी कुछ नहीं हुआ यहाँ पे, पहले 60 kill complete कर लिया Team Devil ने। इस पर friendly fire होता है क्या? नहीं नहीं नहीं, इस पर friendly fire नहीं होता है। 60 kill complete कर दिया, लेकिन पहले का जो half था बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन बाद में पता नहीं क्या हुआ, टेबल आगे ही चला गया पूरा। 29-30 से 60 and 34 आई बिलीव, या फिर 40। दोगला भाई हमारा एमवीपी लेते हुए। हाँ दोगला भाई ने एमवीपी ले लिया, और अभी चलते हैं अपना स्टैंड डाउन नेक्स्ट मैप के तरफ। अभी मोड को चेंज करके हम लोग कर देंगे डोमिनेशन पे, और मैप सेम ही रहेगा, और शुरू करते दूसरा गेम बेस्ट ऑफ थ्री है। तो एक तो चला गया डेविल के पास, अभी देखते हैं आरएक्स कुछ कर पाते कि नहीं। आरएक्स बी फार्मा से है, डेविल स्टैटिस्टिक्स से है, स्टैटिस्टिक्स वालों का मतलब हाथ कुछ ज़्यादा ही फास्ट चला सेकंड हाफ पे। सो या लेट्स गेट इनटू द सेकंड गेम। वी कैन हियर सम बाइक हॉर्न नॉइज फ्रॉम शोरूम्स बैकग्राउंड। YouTube कमेंट्स पे दोगला भाई का जय-जयकार होता हो। जय-जयकार कमेंट्स हम लोग पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे, मैच खत्म हो गया, इंटेंस मैच चल रहा है अभी, तीसरा मैच आज के शाम का।
I hope everyone is enjoying their weekend from their home watching Sanxia 4.0 esports games and sipping tea, or you know, if you know. Capturing C. Enemy taking Alpha. Enjoying the gameplay. अभी आजकल एनिमी हैज ए वी आर कैप्चरिंग ब्रावो. हम लोग फिर से दोगला भाई को स्पेक्टेट कर रहे हैं. ये गेम भी देखते हैं में किसको एडवांटेज मिलता है. ओके तो फर्स्ट 3 पॉइंट तो आरएक्स को मिल गया. और ये कि दोगला भाई फिर से अपना एक्सपोर्ट लेते लेने की कोशिश कर रहे थे. हाँ, पीछे से आके पचा दिया. हां ये हर बार ट्राई करते हैं कि कैंप करे कैंप करे, लेकिन कैंपिंग हर बार काम नहीं करता. हाँ शायद इस डेमोलिशन पे कैंपिंग काम कर सकता है, क्योंकि इनको एक साइट पे होल्ड करके रहना होगा. जब तक इनके पास ये साइट रहेगा, पता नहीं ये कहाँ पे स्प्रे कर रहे हैं दुबला भाई. कभी पिलर पे मार रहे तो कभी कहीं और. इन्होंने सी कैप्चर कर लिया. वैसे दुबला भाई ने सी कैप्चर कर लिया, लेकिन एक भी पॉइंट अभी तक नहीं आया. एक भी पॉइंट अभी ओके वर्सेस 14 यूजिंग चार्ली डेविल के खाते पे एक पॉइंट नहीं आया. वी लॉस्ट सी एनिमी डाउन. वी कैप्चर्ड अल्फा. So as we can see, the target is 50 enemy taking and Bravo. Already RX is 22. और टीम डेविल बहुत अच्छे से इस बार. तो क्या हमें पहली बार तीसरा मैप देखना पड़ेगा? क्या क्या लगता है? देख पाएंगे तीसरा मैच? देख लेंगे, इस बार हो जाएगा शायद. क्योंकि अगर दोगला भाई कुछ करना ले, हाँ दोगला भाई अगर कुछ करना ले तो शायद तीसरा मैप. इन्होंने सी ब्रिंग इट अप जैमिंग आवर रडार. सी पे कैप्चर किया था. सी एनिमी इज जैमिंग आवर रडार. क्या था अभी री कैप्चर कर यूएवी स्पॉटेड. और कमबैक नहीं होगा. ए और बी कैप्चर किया हुआ है. हाँ ए और बी बहुत अच्छे से आरएक्स कैप्चर कर रहा है. सी भी इनके हाथ से निकलते जा रहा है. सी शायद क्या पता टीम आरएक्स कैप्चर कर ले. 38 है टारगेट इज 50. वी आर फेलिंग दिस मिशन. आई कांट सी अ कंपटीशन. 24 एंड 42 नाउ. शायद तीसरा मैप हो जाएगा. बेस्ट तीसरा मैप जो हो गया ये. इट्स अप टीम. एनिमी यूएवी स्पॉटेड. एनिमी यूएवी स्पॉटेड. थैंक यू एवरीवन whoever has joined the stream and making the Sanxia Esports event or match khatam ho gaya yet. Ready up. That was pretty fast. Team RX ko मिल गया था. नहीं मैच फॉरवर्ड हो गया. मैच खत्म नहीं हुआ, हाफ पे स्वाइप हो गया. Capture okay, so it is kind of like Valorant and CS:GO. Capturing Shock RC is coming. Taking Charlie. एक को कैप्चर करना होता है, एक को डिफेंड करना होता है. Enemy has Charlie. We're okay, capturing first half, B. Second half. We captured okay, A. तो सेकंड हाफ पे शायद ये स्वैप हुआ कि नहीं. स्वैप हुआ क्या? हाँ हो गया हो गया. हो गया. अभी पॉइंट्स बढ़ रहा है टीम डेविल का. क्या लगता है क्या ये? Be advised, hostile hunter killer. मुझे तो तीसरा मैच देखना है बस. डेविल यहाँ पे हार जाएंगे ये वाला मैप, तो तीसरा मैप हम लोग देख पाएंगे. अगर ये जीत जाएंगे तो इजीली जीरो का साथ लेके जाएंगे. इंटेंस मैच चल रहा होगा. 60-44, 61, 62, 43. टीम आरएक्स बहुत आगे जाता हुआ. अगर यहाँ पे मतलब टीम आरएक्स 80 टच कर दिया और डेविल 60 पे रह गया. Order this 69-48. UAV online. चल रहा है ये मैच. मैं क्या बोलता हूँ, कल एक मैच पे अपना हारुल भाई को ले लेते हैं करने के लिए. हाँ कास्टिंग के लिए हारुल भाई को ले सकते हैं. वो एसएमएस पे भी बहुत अच्छा कास्टिंग करते हैं, इंग्लिश पे भी बहुत अच्छा कास्टिंग करते हैं. तो हारुल भाई को अगर हम डिस्कॉर्ड पे लेके आ जाएंगे तो शायद अच्छा एंटरटेन कर पाएंगे. तो हम बात करेंगे. हारुल भाई अगर आप देख रहे हो तो we are inviting you to join us on enemy airstrike incoming. Be careful. We captured C. Love to hear some words from you.
Yes, it is 94 and 54, and the team RX seems like winning very easy. It's 96 and 55. हमको तीसरा मैच देखने को मिलेगा, ये मेरे को भी लग रहा है अभी तीसरा मैच, अभी तो फुल कॉन्फिडेंस से बोल रहा हूँ ये तीसरा मैच हो गया होगा। अभी जो शायरन बज रहा था लग रहा था कि रशिया यूक्रेन पे हमला कर रहा है। नहीं नहीं ये सब बात मत करो, ये बात मत करो, ये सब बातें हम लोग बाहर रखते हैं। I might support any one of them. Okay, so अभी तीसरे मैप की तरफ हम लोग बढ़ेंगे क्योंकि स्कोर अभी इक्वल हो गया है, टीम डेविल का 1, टीम आरएक्स का भी 1. So let's see तीसरा मैप जो होगा वो डिसाइडेड मैप होगा। तो आज शाम का ये सबसे अच्छा मैच, मेरे तरफ से तो सबसे अच्छा मैच मतलब माना जाएगा। आप लोग क्या कहेंगे सौरभ प्रियम? मैं सेंशिया के ग्रुप में लोगों को इनवाइट करने जा रहा हूँ कि लास्ट मैच देखने आ जाए। यस यस यस, प्लीज डू दैट, प्लीज डू दैट। और तीसरा मोड हम कौन सा लगाएंगे, सर्च एंड डिस्ट्रॉय? ओके, सो हमारे एडमिन ने बोला है कि तीसरा जो मैच होगा वो सर्च एंड डिस्ट्रॉय होगा, और मैप को भी हम चेंज कर देंगे। मैप को चेंज करके हम, हां, एपोकलिप्स, एपोकलिप्स, यस। तो एपोकलिप्स होगा डिसाइडर मैप, और जैसे कि हम लोगों ने अभी सुना कि सौरभ गए हैं संशिया के ग्रुप में इनवाइट करने, क्योंकि ये बहुत ही रोमांचकर मैच हुआ है, 1-1 ईच टीम, ये डिसाइडिंग मैप होगा। तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड लेट्स स्टार्ट द गेम। आई विश द बेटर टीम विंस। या सो लेट्स स्टार्ट। ये आखिरी गेम है आज रात का? यस, आज शाम का ये आखिरी गेम है। बहुत अभी ये पीओवी चेंज हो गया, अभी हम लोग जैक्सन क्लेयर को एक्सपेक्टेड कर रहे हैं। ये बहुत अच्छा होता अगर रैंडम पीओवी में शोविक आ जाती, क्योंकि शोविक टीम आरएक्स की तरफ से बहुत अच्छा खेले हैं, बहुत अच्छा प्रदर्शन है उनका। और इधर से दोगला भी मतलब काफी अच्छा प्रदर्शन करते हुए defend the objectives. Let's see kya hota hai. Search and demolish ka ye chal raha hai. To iska shayad objective hoga ki bomb ko dhoond ke khatam karna hoga. Main itna acha nahi hu, matlab acha kya hai, do teen game khela hoga guys mobile pe, तो काफी हो गया, लेकिन डिफेंडर और अटैकर को आज तक एंट्री पॉइंट नहीं मिला, क्योंकि ये शायद डिफ्यूज मतलब सर्च एंड वो डेमोलिश का है। तो हां, तोगला भाई को एक किल मिल गया, दिव्यज्योति धर अरे जैक्सन को कोई उठाओ, जैक्सन को शायद पूरा टीम खत्म होगा तो भी इनको रिवॉर्ड मिलेगा। दिव्यज्योति धर एक किल, शायद वेलो जैसा है, मतलब बॉम्ब प्लांट करके डिफ्यूज करना होगा। हाँ, ये राउंड पे हम लोग देख सकते हैं कि ये आ गया है, ये घटते जा रहा है। हमारा जैक्सन भाई तो लेटा हुआ है, उठेगा नहीं क्या? जैक्सन भाई को बैटल ग्राउंड पे मतलब सोने का याद आ गया था, तो पावर नैप ले रहा है जैक्सन भाई, तो पक गए। यस, ऑन द कास्टिंग चेयर वी हैव लूसिफर विद अस। सो या हेलो गाइस, हेलो गाइस, वेलकम लूसिफर, वेलकम थारा भाई लूसिफर, सबका भाई लूसिफर, थारा भाई लूसिफर। आरएक्स टीम पे सिर्फ नीरज ही अभी मतलब अलाइव है, ये हम देख सकते हैं। क्या ये लग रहा है वो जैसा का निंजा टेक्निक है शायद? अच्छा, हां ये मतलब अपने सीएस वैलोरेंट जैसा ही है, पूरा टीम खत्म करो बस एक पॉइंट मिल गया। सर्च एंड डेमोलिश, हां ये मतलब भी बनता है, ढूंढो मारो खत्म। दे हैव द बॉम्ब। ओके, सो काफी अच्छा इंटेंस गेम चलता हुआ यहां पे, राउंड टाइम पे काफी ज्यादा जो है वो एक राउंड टाइम दिया हुआ है। स्प्रे करते हुए अच्छा स्प्रे करते हुए लेकिन खुद मर गए। फिर से जैक्सन भाई सोने चले गए, जैक्सन भाई फिर से खत्म। और मेरे को लग रहा ये भाई एक्टिंग कर रहा, मंडी का एक्टिंग कर रहा मेरे को लग रहा। हां वही वही एक्टिंग ही चल रहा है। अच्छा यहां पे क्या लग रहा है, 3 के बाद के स्वैप होगा या 6 के बाद स्वैप होगा? टारगेट 6 है तो
मेरे को लग रहा है तीन राउंड के बाद स्वैप होना चाहिए, मतलब तीसरा राउंड खत्म होगा तो स्वैप होगा डिफेंडर। अभी तो 2 वर्सेस 2 चल रहा है। हां 2 इधर दो लोग है, दोगला भाई भी है, इधर तो शोभिक भाई मेंटल ने बॉम्ब प्लांट कर दिया। मेंटल पागल हो गए, अपने आप ऊपर ही बॉम्ब फेंक रहे। अच्छा खत्म, 1-1 लास्ट राउंड बट इट्स नॉट ओवर येट। अच्छा दोगला भाई हमारा टीम कौन सा है, टीम आरएक्स या डेविल? नहीं नहीं टीम डेविल पे दोगला भाई, टीम आरएक्स पे शोभिक भाई। अच्छा ओके, और आरएक्स बी फार्मा से है और डेविल स्टैटिस्टिक्स से है। स्टैटिस्टिक्स वाले शायद यहां पे अपना स्टैट्स का वो नुस्खा उसका डाल के ये बॉम्ब बॉम्ब मारेंगे। हां वही थ्योरम लगा रहे हैं शायद, थ्योरम लगा रहे हैं और पास में इसका भी डिपार्टमेंट है तो प्रोजेक्टर कैलकुलेट करके मारे थे तो पूरा पसरे पे दिए। और ये किया, ये तो कोलैटरल हो गया, मिस्टर मेंटल को कोलैटरल हो गया, उन्होंने एक ही बुलेट से दो किल ले लिया। जैक्सन भाई को रेड बुल पिलाओ। टीम आरएक्स इट्स अभी 1 वर्सेस 3। मैं मतलब अपने जो जनरल सेक्रेटरी प्रेसिडेंट है मैं उन भैया लोगों से बोलूंगा कि अगली बार जब सैंशिया होगा तो रेड बुल को भी बुलाया जाए ताकि हमारे प्लेयर्स को थोड़ा बहुत एनर्जी मिल जाए और बैटलफील्ड पे ना सोए। तो लेट्स सी, लेट्स होप फॉर द बेस्ट। अभी तो इनिशियल स्टेजेस पे है सैंशिया 4.0 क्या फोर्थ एडिशन है और यहां पे टीम आरएक्स लेट के मार दिया। टीम आरएक्स को एक और पॉइंट मिलता हुआ। अभी शायद स्वैप हो गया। हां defend the objective, the enemy has the bomb. Padega attack me team rx 2 team devil 1 kitne second pe nade aa raha hai, nade blast hoga to tino charo mare jayenge। nade pass mein aaya tha lekin niche chala gaya। match to वैसे काफी intense चल रहा है। bomb nahi jayega to nahi jayega to bomb। ये जो नेट आया तो नहीं था, ये खुद खुद ही डाले थे, खुद ही डाले थे। अच्छा ठीक है, तो ये मतलब तीन किल में ये पहला किल शायद जैक्सन को मिलता हुआ। ये पहला किल मिलता हुआ और दूसरा क्या मिलेगा, क्या मिलेगा? हां मिल गया, हां मिल गया, मिल गया, बढ़िया। अच्छा प्रदर्शन, शायद रेड बुल पी लिया, शायद पी लिया, शायद हमारा बात सुन के इन्होंने अभी रेड बुल, जैक्सन रेड बुल पी के आ गया भाई, जैक्सन मारेगा। और अभी जैक्सन का अगर हराना पड़ेगा तो मॉन्स्टर एनर्जी पीना पड़ेगा। I am urging monster energy and enemy monster has dropped a bomb event, if you are nice work. Get ready for the next round. Okay so tie ho gaya 2-2। काफी इंटेंस मैच चल रहा है। वैसे थर्ड मैच हम लोगों ने नहीं सोचा था इतना इंटेंस होगा क्योंकि पहले जो दो चार टीम का जो मैच हुआ था पहले वो वन साइडेड चल रहा था, मतलब एक ही टीम मार रहा है ओपोनेंट को बहुत बुरी तरह से। यहां पे मतलब अभी ये लोग टेंशन में होंगे, काफी प्रेशर होगा प्लेयर्स पे कि देखिए जो आउटडोर गेम्स होते हैं कोई भी प्रेशर होता है, मतलब उन पे तो मेंटली प्रेशर होता है, फिजिकली प्रेशर होता है। आउटडोर गेम्स जो ऑनलाइन गेम्स होता है उसमें मेंटल प्रेशर बहुत ज्यादा होता है, वो आउटडोर गेम्स से भी ज्यादा होता है क्योंकि जब आप मार नहीं पाते, अपनी टीम को जिता नहीं पाते तो मतलब बहुत होता है। आई कैन फील दैट। और गालियां भी पड़ती है, गालियां तो पड़ती है अलग से, ठीक है। जिसका किल ज्यादा रहेगा वो तो गालियां देते देते ही सो जाएगा आज रात। जैसे अगर टीम आरएक्स हार गया तो शोविक बहुत गाली देगा, अगर टीम डेविल हार गया तो दोगला बहुत गाली देगा। अरे अबे शोविक लेट गया लेट के मार दिया, लेट के मार दिया, ये मॉन्स्टर एनर्जी पी के आया था, इसने रेड बुल को मार दिया, पूरा चहल की तरह लेट गया था। मैं चहल की तरह तो हमारे एक सर अगर तो है काफी अच्छा वो भी काफी अच्छा क्रिकेट मैच था बिटवीन स्टूडेंट्स एंड टीचर्स ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस। सो काफी रोमांचकर मैच था, स्टूडेंट्स ने 115 रन्स बनाया था लेकिन टीचर्स भी पीछे नहीं थे, उन्होंने 113 तक पहुंच गए वो लोग सिर्फ एक रन से नहीं दो रन से जीता था। अभी क्रिकेट को पीछे छोड़ते हुए इस गेम पे ध्यान देते हैं। अभी 2-3 है, क्या 4 कर पाएंगे टीम आरएक्स? अगर 4 कर पाएंगे तो ये मैप उनका, अगर 3 हो गया तो फिर खेलना पड़ेगा। और जैक्सन क्लियर फिर से सो गए, पता नहीं क्या होगा, ये 2 वर्सेस 5 चल रहा है अभी। मेरे को तो लग रहा है कि टीम आरएक्स इजीली अपने हाथ में ले लेंगे।
लगता है जैसल भाई ने अपना जायरोस्कोप का जो सेंस है वो बहुत ज्यादा कर लिया है, मुझे हैंडल नहीं हो पा रहा है। ये मोबाइल घुमाते घुमाते पूरा नीचे लेट जाते हैं। जैक्सन भाई को नींद की आदत है शायद। खत्म खत्म खत्म, अभी डिफ्यूज करना पड़ेगा नहीं तो ब्लास्ट हो जाएगा। डिफ्यूज होगा क्या? डिफ्यूज होगा क्या? होगा क्या? नहीं होगा, इंटेंस मामला है। क्या डिफ्यूज? नहीं नहीं डिफ्यूज नहीं होगा, ये तो स्कोर इक्विलिकल हो जाएगा शायद। यस स्कोर हो गया इक्विलिकल। ओके सो नेक्स्ट बढ़ के भी बच गए। यस हम लोग हां स्वैप हुआ स्वैप। जैक्सन भाई इस मैच पे बहुत बार सो चुके हैं भाई। हाँ ये खुद से भी सोए हुए, ओपोनेंट वालों ने भी सुलाया हुआ है। टारगेट अभी टारगेट 6 था, लेकिन राउंड 7 हो गया क्योंकि इक्विलिकल हो गया था स्कोर। सही मायने में डिसाइडर मैच हो रहा है। हाँ डिसे बिल्कुल, अभी मतलब पहले ये हुआ था हमें मालूम है इनको नहीं पता था। We got the bomb. सुनेंगे आप लोग एनिमी और राइट से आगे lost the bomb. Okay, so lost that round, but it's not over yet. Ready up. It's not over yet. Ready. Okay, we are ready, sir. So ये actually बहुत destroy the objective. मैच जा रहा है अभी तक. Bomb acquired. RX में अगर हम इंडिविजुअल किल्स देखेंगे तो 9-2, 9-5-4 सोविक और मिस्टर मेंटल। मेंटल मतलब अभी हॉस्पिटल से निकल के आए हैं, मेंटल हॉस्पिटल से, काफ़ी अच्छा खेलते हुए, काफ़ी प्रदर्शन अच्छा उनका। इधर दोगला दिव्यज्योति डार्ट सभी मतलब टीम को सपोर्ट करते हैं, लेकिन पहला किल नहीं है भाई, क्या बोल रहे हो, तीन किल। यूट्यूब पे कमेंट आया है कि जैक्सन दोपहर को नहीं सोया क्या भाई? हाँ ये हो सकता है, हम भी मतलब सवाल खड़े कर सकते हैं इस पे, हम लोग डिबेट रख सकते हैं। क्या जैक्सन सोए हैं दोपहर को, क्या उन्होंने बताओ? सोना लास्ट सोना हो जाएगा उनका। हम भी डाउट करते हैं कि घर पे एक्शन बार प्लेटफॉर्म पे आ गए। फर्स्ट हाफ था शायद ये, फर्स्ट हाफ पे 3-6। ओके सो ये शायद फर्स्ट हाफ था। हां हम लोग शायद बोल रहे क्योंकि हम लोग मोबाइल प्लेयर्स नहीं है, वी आर सॉरी मोबाइल प्लेयर्स। ओ ये खत्म हो गया। ओके सो टीम आरएक्स हैज वन द गेम एंड वेल प्लेड, विल मूव फॉरवर्ड इन द टूर्नामेंट। टूर्नामेंट का यही रूल होता है कि जो बेस्ट होगा वही आगे जाएगा, और बेस्ट अपना बेस्ट दिया इंटेल भाई ने ले लिया ना, फिर भी आज शाम का बेस्ट मैसेज। हां ये आज शाम का बेस्ट स्टैंड डाउन। और टोटल्स टोटल किल्स का टैली देखेंगे तो जैक्सन भाई को सोते हुए भी देखा बहुत बार। हां जैक्सन भाई को हम लोग जैक्सन भाई फेमस भी हो गए। दोगले का क्या सोने के कारण, मिस्टर दोगले का 8 किल्स, शोबिक भाई का 13 किल्स और मेंटल का 10 किल्स, नीरज का 7 किल्स, हाइड्रा 5 किल्स, मोहम्मद सईद इन्होंने अपना नाम मसाइड लिखा हुआ है, इनका 4 किल्स। और उधर हम लोग अगर डेविल टीम को देखेंगे तो उनका दिव्यज्योतिधर 5 किल्स, डार्ट वड़े 1999 4 किल्स, दोगला अवरे 71 8 किल्स, नूब्स क्या इनका नाम है पता भी नहीं जा रहा, नूब्स एंड जॉग ओके कुछ भी हो 4 किल्स, जैक्सन क्लियर 4 3 किल्स। ओके सो एट द एंड ऑफ द मैच एंड एट द एंड ऑफ द थर्ड मैच ऑफ दिस इवनिंग वी फाइनली विटनेस्ड ए गुड गेम प्ले, काफ़ी रोमांचकर मैच रहा यहाँ पे। और टीम आरएक्स आगे जाएगा यहाँ से, और अनफॉर्चुनेटली
टीम डेविल को यही से मतलब अलविदा कहना पड़ेगा इस टूर्नामेंट को, लेकिन काफी अच्छा मैच गया। प्रदर्शन करते हुए। हाँ, और अभी हम थोड़ा कमेंट्स पढ़ लेंगे यूट्यूब का, और उसके बाद आज का स्ट्रीम खत्म कर देंगे। तो अभी थोड़ा कमेंट्स वगैरह पढ़ेंगे। 1 मिनट, 1 मिनट, 1 मिनट, बहुत कमेंट आ गया, बहुत कमेंट आ गया। बहुत ज्यादा कमेंट आ गया भाई, ढूंढना पड़ रहा है। नाइन फोर्टी फाइव क्रॉस मैच स्टार्ट कुन समय, सॉरी इट वाज 5 मिनट्स डिलेड, मैच 5 मिनट डिले पे शुरू हुआ था क्योंकि पूरे टीम को आना था। छोटा सा ब्रेक में छोटा इतना बड़ा क्यों है, वो हमेशा ही होता है क्योंकि वी आर इंडियंस एज यू नो। नीरू लेट्स ये गो। काफी अच्छा शायरी था, छोटा सा ब्रेक में छोटा इतना बड़ा क्यों है। हाँ यार, इस पे भी डिबेट कर सकते हैं हम किसी दिन, ये छोटे से ब्रेक में छोटा इतना बड़ा क्यों है। ओके नीरू लेट्स गो, नीरू लेट्स गो। सो एवरीवन वाज चीयरिंग, लेट्स गो डेविल। हाँ, डेविल ने भी अच्छा प्रदर्शन किया, मतलब डेविल टीम ने। प्राइड ऑफ बेकार। तो मैं निकलता हूँ गाइस, हाँ ठीक है, आप कल निकलना। फिर मिलते हैं 12:30 बजे। हाँ, टाटा। और यहाँ पे सौरभ हमको छोड़ के चले गए। शुभजीत जिसका भी मार्क है बहुत बढ़िया मार्क है भाई, कहाँ से लेट्स खरीदा थोड़ा गो। बता देना। RX RX has won Inferno Gaming। बी फार्मा, ओके बी फार्मा, ये RX भी बोल रहे, बी फार्मा भी बोल रहे। हाँ RX शायद बी फार्मा का टीम है, आई एम मिस्टेक है। गुड लक टीम RX, लेट्स गो। ओइबो ओइबो, चलो जीतो। नीरू नीरू लेट्स गो। यहाँ पे नीरू नीरू के काफी अच्छे मतलब फैन फॉलोइंग यहाँ पे मैं देख सकता हूँ। कौन नीरू है अपना IGN मेरे को भी बताए। दोगला कैंपर, हाँ दोगला, दोगला ने काफी अच्छा कैंप किया था, कैंप करके काफी अच्छा किल्स निकाले थे दोगला भाई के। दोगला भाई तो हमी जानी ना, हमी जान ले जाना ही वो, इटा हमरा एडमिन वाला जानबा। सौरभ देव, सॉरी फॉर द डिले, माय इंटरनेट इज नॉट वर्किंग प्रॉपर्ली। ओके दोगला भाई ओपी, नेरो फायर, व्हाट ए ब्यूटीफुल गेम इट वाज, GGWP बोट टीम। ओके प्रोफेशनल कास्टर बन जाओगे सौरभ भैया, ऐसे कास्टिंग करते रहे तो। थैंक यू ब्रदर, पर इस पे मेरा प्रोफेशन नहीं हो पाएगा, मैं प्रोफेशनली आईटी पे हूँ और आईटी पे ही रहूँगा, कास्टिंग का तो प्रोफेशन छोड़ दूर की बात है। थैंक यू फॉर द कमेंट। गेम तो बढ़िया था, हाँ गेम बहुत बढ़िया था। कैंप चेंज करने का ट्राई करो, हाँ कैंप चेंज करने का ट्राई किया था, लेकिन एक ग्लिच की वजह से कैंप चेंज नहीं होता, ये आज रात को हमको फिक्स करना पड़ेगा क्योंकि ऐसे तो गेम नहीं चलेगा। इंटेंसिटी इज हाई बिटवीन स्टैट्स एंड बी फार्मा, यस इट वॉज वेरी हाईली इंटेंस गेम, ट्राई टू शो अदर प्लेयर्स ऑल्सो। सॉरी ब्रदर, ग्लिच की वजह से नहीं हुआ। नीरू ए पीपी बाइजोन नहीं से, मे बी पीपी बाइजोन, पर यहाँ पे कोई सिलेक्टिव वो नहीं था कि कौन सा गन लेना चाहिए, कोई भी कुछ भी ले सकता है। स्नाइपर लो, पीपी बाइजन लो, एके लो, कुछ भी लो, अगर इस गेम में एके हो तो मेरे को पता भी नहीं है। कैंपर तो यस, कैंपिंग वाज देयर। क्या वीकेंड एंजॉय भाई, 6 तारीख को इंटरनल है भाई, 7 तारीख को हमारा इंटरनल है समझो, उसके बाद और भी टूर्नामेंट करवाना है। 11 बजे से इंटरनल है, 12 बजे तक, उसके बाद फीफा का टूर्नामेंट करवाना है, तो हमारा सोचो। टीम RX फायर, यस कैंपर, मेंटल 1 किल, नहीं मेंटल ने काफी अच्छा खेला लास्ट मैच का, जो लास्ट मैप में जो वो हुआ था, MVP लिया था मेंटल ने। सुप्रतिम दास, ए ग्लिच हैज हैपेंड, सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस, ओनली वन प्लेयर कैन बी सस्पेक्टेड कॉज ऑफ ग्लिच, यस यस तो ब्रो, थैंक यू फॉर मैनेजिंग द चैट सो वेल। डेविल डेविल, यस डेविल ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन हार्ड लक चित्रपतन, तो ओके स्टेट्स जीतेगा, जीत गया जिसको जीतना था। स्टेट्स ओपी, बाकी सब टोपी, काफी चीयरिंग हुआ, मिनी शायरी। हाँ गेम चेंज नहीं हो सकता क्या, सॉरी ब्रदर, फिर से सॉरी।
Share the stream to your friend also, everyone who is enjoying. Let's all cheer our guys. Come on, Dogla bhai ne acha khela. Come on, Nirman. Pratik de, acha, theek hai. Cluster control. Saurabh Deb. Yeah, Saurabh ne kuch controversial baat kiya tha. Russia aur Ukraine ko leke. So, win or lose, Devil, you got our hearts. Yes, Devil, seriously, Devil has shown like really good sportsmanship. बहुत अच्छा खेला उन लोगों ने भाई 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 ड्रॉ बहुत अच्छा मैच गया भाई मतलब मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना अच्छा मैच जाएगा और वो भी लास्ट वाला मैच बहुत अच्छा गया तो और भी अच्छा लगा स्टेट्स जीत बोरे टीम आर एक्स यू कैन डू इट गुड लक आर एक्स हैज ऑलरेडी वन Stats, Bifarma no supporters. There were supporters for Bifarma as well. Eternal Gaming. Yes, there were supporters for Bifarma as well. ऐसे नहीं बोलना चाहिए कि उनके supporters वगैरह नहीं है. हाँ, supporters सबके ही है. I'm telling now, win or lose, Devil got our heart. Yes. Try to change game from below, brother. It was a glitch, but we will fix it. I promise. थैंक यू सौरभ भाई का कास्टिंग बहुत अच्छा है कल ठीक करेगा बोला हाँ कल ठीक करूंगा राघव कुमार थैंक यू फॉर मैनेजिंग द चैट एज वेल सौरभ भाई का कास्टिंग सुन क्या वो बैडमिंटन पे जो कास्टिंग कास्टर होते हैं ना उनके ऐसे कास्टिंग करते हैं धीरे धीरे व्हाट ए इंटेंस मैच यस इट वाज एन इंटेंस मैच अगेन ड्रो हाँ बहुत इंटेंस मैच गया जैक्सन भाई ने ओल्ड मंक पी लिया हाँ शायद शायद जैक्सन भाई ने ओल्ड मंक पी लिया था इसलिए वो सो गए थे कास्टर भाई क्या कमेंट्री कर रहे हो यार ओपी ओके ओवर पावर्ड ये ओपी पहली बार शायद मेरे को किसी ने ओपी बोला ये वैसे मोबाइल गेमिंग कम्युनिटी पे ये चलता है ना ओपी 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 मैं डिफरेंशिएट नहीं कर रहा हूँ वैसे और निंजा को अच्छा पता होगा हाँ निंजा को अच्छा पता होगा ये ओपी के बारे में वो रेडबुल वर्क था रेडबुल ने काम किया था लेकिन फिर से सो गए थे क्योंकि ओपोनेंट वालों ने मॉन्स्टर एनर्जी लिया था डेविल नीड टू भाई लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करके जाओ रे कल सुबह भी तो आना है मैच देखोगे ना लोग किसी प्लेयर्स के फैन होते हैं जनरली बट मैं तो कास्टर का फैन हो गया सच एंटरटेनमेंट थैंक यू सत्यम आई रियली अप्रिशिएट इट मेंटल ओपी लेट्स गो मेंटल वो फोर प्लेयर्स ओनली जैक्सन दोपहर को नहीं सोया क्या भाई इस पे डिबेट करेंगे हम लोग सब मिलके डिबेट करेंगे क्या ये जैक्सन दोपहर को सोया था तो इसको नोट करके रख दो इतना ड्रॉ मैच फिक्स्ड है क्या नहीं समझा भाई प्रतिम द स्क्रिप्टेड नो ब्रदर इट वाज नॉट स्क्रिप्टेड एट ऑल क्योंकि एडमिन में ही हुई नहीं मेरे को बस लास्ट मैच में एडमिन बना दिया गया एडमिन कोई और है और स्क्रिप्टेड क्यों होगा क्योंकि कोई भी टीम चाहेगा तो मतलब जीतना ही चाहेगा हारना कौन चाहेगा अगर स्क्रिप्ट बनाना होगा तो एक टीम को तो हारना पड़ेगा और दो टीम दो डिपार्टमेंट से है तो कोई भी अपने डिपार्टमेंट को मतलब नीचे लाने का सोचेगा ही नहीं तो हाउ कैन दिस बी ए स्क्रिप्टेड मैच एनीवेज ईस्ट और वेस्ट कमेंटर इज द बेस्ट थैंक यू कमेंटर सॉरी कमेंटेटर इज द बेस्ट थैंक यू गेम जाए भाड़ में कमेंट्री सुनो भाई का थैंक यू निक्सस अरे बीरज भैया आप नमस्ते कौन बीरज भैया किसको नमस्ते अरे भाई जैक्सन क्या चल रहा है नमस्ते नमस्ते बीरज पाल अच्छा हाउ डेयर यू इंसल्ट मिस्टर मेंटल सबका बाप How dare you, Mr. Insult, Mr. Mental? Are you talking to me, brother? Because I am a caster, I can say whatever I want. And it was a friendly insult. Game mein ye sab chalta rehta hai. Still, if you felt offended, I am sorry. But casting to aise hi hoti hai. Mr. Mental, sabka baap ne ye aisa nahi bolna chahiye. Anyways, it was a good game. Mental God. हाँ मेंटल गॉड चलो कोई नहीं स्टिल डेविल यू ओन आवर हार्ट हाँ डेविल ओन द हार्ट एंड आरएक्स ओन द गेम
people who are watching the stream, assure you there is we assure you there is no hacking, no match fixing, no malpracticing has happened. We are strictly on these scenarios and teams will be disqualified if caught. Yes, Sitam, exactly. Message was deleted by Sitam. No, so Sitam, don't delete such messages if someone is calling another person noob. Let it be there. Everyone has the right to speak, but if anyone is abusing any player or any commenter in the chat, you can delete that. I just comment iska kya comment aya, mental carry noobs. Okay brother, if you see that they are noob, then you better pick up the mobile and play on behalf of them. If you can mental why ke sath 1v1 lagta hai, karna padega, dekhna padega. अच्छा वो सब बाद में बोलेंगे. ये जो जिसने भी कमेंट किया, आई जस्ट कमेंट का जिसने जिसका भी अकाउंट है भाई, इफ यू थिंक दैट द प्लेयर्स आर नूब, देन प्लीज पिक अप देयर फोन्स एंड यू प्ले ब्रदर. आई थिंक इट विल बी रियली गुड इफ यू अप्रिशिएट द प्लेयर्स हु हैव जॉइंड द मैच एंड ऑल्सो प्लेड द गेम. सो प्लीज मेंटेन दिस बलेंडर फॉर मेंटल. हाँ बलेंडर फॉर मेंटल, बट यहाँ पे फुटबॉल का मैच नहीं चल रहा था तो सॉरी गाइस, प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब. हाँ निंजा थैंक यू. मेंटल तू तो देव मनुष निकला रे, मेंटल बीइंग गॉड. रेस्पेक्ट टू पीपल, कीप द चैट क्लीन, डोंट डिसरेस्पेक्ट एनी प्लेयर और स्पेक्टेटर. यस एकदम. यहाँ पे स्कॉलर भैया दीदी वगैरह भी आएंगे तो चैट तो अच्छा दिखना चाहिए. आरएक्स इज बी फर्म. ओके ब्रदर, आरएक्स इज बी फर्म एंड डेविल स्टैटिस्टिक्स. ओके ह्यूज डिफरेंस. हाँ बीच में ह्यूज डिफरेंस हो गया था लेकिन बाद में इंटेंस हुआ. नीरू इज इक्वल टू मेंटल. ओके एंड नीरू इज जीजी कास्टर ओपी. थैंक यू ब्रदर. संजय सिंह, हाँ स्टैट टीम वेल प्लेड. यस स्टैट टीम प्लेड वेरी वेल. ओके ऑन दैट नोट आई एम एंडिंग टुडे स्ट्रीम एंड let's meet tomorrow on the afternoon or on the noon. I think we will bring some PC games as well. Kal mobile game वगैरह शाम को होगा, तो 12 बजे से अगर शुरू करेंगे तो 2 बजे तक कुछ games करवाएंगे, उसके बाद rest लेंगे, अपना lunch वंच करेंगे, players भी अपना lunch कर लेंगे, फिर 3:30 या फिर 4 से शुरू करेंगे, तो 6 तक जितना भी होगा तो होगा, उसके बाद mobile games भी करवाना पड़ेगा. तो संडे है, देखते हैं पूरा दिन को कैसे यूटिलाइज करते हैं. एंड ऑन दैट नोट एवरीवन, गुड नाइट, पीस एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिकॉज इट इज आवर चैनल. हैप्पी वीकेंड. हैप्पी वीकेंड, चिलैक्स वीकेंड. एंड दिस इज नॉट माय चैनल एक्चुअली, दिस इज आवर चैनल बिकॉज सेंशिया इज not being organized by a single department or not being organized by a single semester. This is an event जो हमारे जो senior scholars हैं वो लोग मतलब बहुत मुश्किल से ये fourth edition कर रहे हैं, बहुत अपना पसीना बहा के ये fourth edition कर रहे हैं. तो channel अपना नहीं है, channel हम सबका है, मतलब मेरा खुद का channel, personal channel नहीं है, सबका है. तो यस प्लीज कंसीडर सब्सक्राइबिंग इट, क्योंकि आने वाले टाइम पे स्पोर्ट्स का जितना गेम्स भी होगा, मैं जब यहाँ से यूनिवर्सिटी से मेरा ख़त्म हो जाएगा कोर्स, जब मैं निकल जाऊँगा तो मैं किसी स्कॉलर को ये इसका चार्ज में दे के जाऊँगा. एंड ऑन दैट नोट थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग विद अस. गुड नाइट, हैव अ गुड वीकेंड, सी या.